Hi, a very warm greetings to everyone over there. Today, we are back with Prism and we are back with very, very, very interesting short story which tells you about your future. Not your, but everyone's future. How our future life going to take place? Yep, the story is very interesting and it's a kind of peculiar type of short story. It's a kind of strange short story. Why I'm saying this? Because here's story, you will see some very strange phenomena going to happen. Right? The short story name is They Will Come Soft Friends by Ray Douglas Bradbury. Now, Ray Douglas Bradbury is not a very new author for you. You have read his very interesting short story, okay? और इन्हें पढ़ने के बाद, मतलब उस short story को पढ़ने के बाद, in your class 12, like 10th, you have read that, I think. The story was All Summer in a Day, right? So, after reading All Summer in a Day, and after reading this short story, which we are going to deal today, you're going to have a very clear idea about Ray Douglas Bradbury, okay? Because he was author, or he was the person who used to write science fiction stories, we all know, okay? He was a science fiction lover. He always talk about future, the futuristic things, the futuristic elements that is going to appear in our upcoming life, okay? So in the forthcoming chapter, we are going to see how Ray Douglas Bradbury proved this entire title, They Will Come Soft Friends. It's a very interesting title. And let me tell you one more thing about this title, They Will Come Soft Friends, that many of the educators, they are unable to explain the title properly. But I'll explain you and I'll tell you what this title want to say. Okay, so first of all, a big warm welcome to everyone. Okay, and if you love this today's session, please like the session, subscribe to the channel if you haven't do it yet, because I'm going to conduct your ISC class 12 syllabus, because we have at the end of our Macbeth, okay, we have completed Macbeth till Act 4, Act 5 is left. We are at the end of our press, we are left with just first short story, okay, after this, and we are at the end of our poetry as well, that is Rhapsody. That our two poems are going to left, the two poems are left, we are going to conduct them very soon. Okay, so we have completed our syllabus very rapidly, so that you will get enough time for your boards for other subjects. You all know science plays a very crucial role, and you have to give that subject maximum time. So please cover the English first, because it's simple. Cover Hindi first, because it's also simple. Cover physical education, computer first. Then please focus on your science, like physics, chemistry, biology, maths. Okay, focus on these subjects. So yep, let's start. And let's first discuss about the title. There will come soft friends. पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि टाइटल क्या कहना चाहता है, ओके, आपको आफ्टर सीइंग दीज टू पिक्चर्स विच आर इन रेलेवेंट ऑफ द स्टोरी, ओके, आफ्टर सीइंग दीज टू पिक्चर्स यू आर गोइंग टू हैव अ वेरी क्लियर आइडिया कि हाँ बारिश होने वाली है, राइट, इन द स्टोरी. बट हाँ बारिश होने वाली है, बट हियर आर टू मेन रीजंस फॉर दिस टाइटल. द फर्स्ट रीजन इस टाइटल का इसलिए है क्योंकि वी आर गोइंग टू सी अस लाइक अ पोएम इन द शॉर्ट स्टोरी. Okay, we are going to see the poem in the short story which is upon the same title, There Will Come Soft Friends. Okay, so वहाँ पे इस title में, इस पूरी short story में, that is the favorite poem of the woman, which is, कौन है? Woman कौन है? यहाँ पर, Miss Pelletier. Okay, sorry, not woman, but it was supposed to be the favorite poem of the lady which was there during the past time. Okay, I'm going to tell you how. So, एक तो इसकी वजह से ये इसका नाम पड़ा है, they will come soft rain, because वहाँ पे जो लेडी रहती थी पहले, okay, तो उनका यहाँ पे favorite poems रहती थी ये, okay, they will come soft rain. So, इसलिए इसका title ऐसा पड़ा है. और next आपका ये है कि end में, इस story के end में यहाँ पर आग लग जाती है इस घर में. There's a house, एक desolate house है, desolate मतलब एक अकेला घर है,
ओके, तो उस घर में आग लग जाती है जिसकी वजह से पूरा घर रुवन हो जाता है. एंड दैट्स वाई देयर इज अ होप दैट दे विल कम सॉफ्ट रेन टू एक्सटिंग्विश दैट फायर. ओके, अब ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मैंने आपको टाइटल के बेस बता दिया. दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मैं यहाँ पे बताऊँ तो देखो, ये ऑटोमेटिक हाउस है. इट इज़ एन ऑटोमेटिक हाउस. एंड द आयरनी, द वेरी स्ट्रॉन्ग आयरनी इज, देखो यहाँ पर कोई नहीं रहता. एवरीवन वर डाइड अ डेकेड बिफोर. जब एवरीवन वर डाइड अ डेकेड बिफोर बट स्टिल दिस ऑटोमेटिक हाउस एक्ट्स दैट पीपल आर स्टिल अलाइव. है ना, ये एक ऑटोमेटिक हाउस है जिसमें हर चीज़ ऑटोमेटिक है. ओके, अगर किसी का बर्थडे है तो हाउस अपने आप विश करता है, टुडे इज द बर्थडे ऑफ मिस टेलिटा, इस तरीके से. है ना, अगर किसी की एनिवर्सरी है तो यहाँ पे बताई जाती है कि टुडे इज द एनिवर्सरी. बट इधर कोई है नहीं क्योंकि सारे लोग मर चुके हैं. कब? जब न्यूक्लियर ब्लास्ट हुआ था. यू हैव रेड अबाउट द न्यूक्लियर ब्लास्ट इन हिरोशिमा एंड नागासाकी. या दैट हिरोशिमा एंड नागासाकी जब ये बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था उसी टाइम की बात है. दैट द पीपल, द इनहैबिटेंट्स ऑफ दिस हाउस वर ऑल डिस्ट्रॉयड. द प्लेस वेयर दिस डिसोलेंट हाउस इज स्टैंडिंग दैट इज कैलिफोर्निया. ये कहाँ पर है? कैलिफोर्निया में है. ठीक है, कैलिफोर्निया में देयर इज अ प्लेस, ओके, नेम एलेंडेल. ओके, क्या नाम है? एलेंडेल. तो उस एलेंडेल नाम की जगह पे पहले के समय पे बहुत सारी लाइक पूरी एक सोसाइटी हुआ करती थी बिफोर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. बट आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर व्हेन देयर इज अ न्यूक्लियर ब्लास्ट इन दैट पर्टिकुलर रीजन, कैलिफोर्निया में आप सबको पता है ना न्यूक्लियर ब्लास्ट हुआ था ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. तो उसी टाइम पे सारा पूरा की पूरी लाइक आप कह सकते हैं पूरी की पूरी सोसाइटी ब्लास्ट हो गई. पूरी की पूरी सोसाइटी बर्बाद हो गई, सब मर गए, एक इंसान नहीं बचा. ऑब्वियसली देयर वाज अ ह्यूज इम्पैक्ट ऑफ द वॉर. सिर्फ बचा क्या, यहाँ पर एक अकेला डेसोलेंट घर जो कि ऑटोमेटिक है, खुद चलता है. है ना, सो यू कुड से दैट इट्स अ स्टोरी ऑफ फ्यूचरिस्टिक. ओके, इट इज़ द स्टोरी ऑफ फ्यूचर. यहाँ पे फ्यूचर की बात की गई है. सो ये पूरा का पूरा जो स्टोरी है ये क्या है, इट इज़ द लाइक ऑटोमेटिक टाइप ऑफ स्टोरी. इट्स बेस्ड ऑन एडवांस लाइक चेंजेस विच वी आर गोइंग टू सी इन फ्यूचर. दैट्स व्हाई आई सेड फ्यूचरिस्टिक स्टोरी है. ठीक है, रे ब्रैडबरी का हमेशा मोटिव क्या रहता था कि हम कुछ ऐसा लिखें जो हमारे फ्यूचर में काम आए. आपने ऑल समर इन अ डे पढ़ा है तो वहाँ पे मार्गोट और बाकी सारे लोग जो थे वो कहाँ रहते थे? वेनस पर. ओके, वीनस पर रहते थे. है ना, वीनस पर ही तो रहते थे. और मार्स पर कहाँ रहते थे? आई फॉरगॉट. वीनस पर, राइट, वीनस पर रहते थे. तो इट्स नॉट पॉसिबल टू लिव इन द वीनस. बट उन्होंने एक हाइपोथेटिकल कंडीशन ली है कि शायद फ्यूचर में ऐसा हो. ऐसा ही स्टोरी में यहाँ पर भी एक हाइपोथेटिकल कंडीशन ली है. ऐसा हो सकता है कि कोई भी इतना ऑटोमेटिक हाउस हो कि वहाँ पे यू विल सी एवरीथिंग इज गोइंग टू हैपन. इस हाउस में खाना रोज बनता है खुद अपने आप बाय द मशीन्स. ओके, देयर इज एन ऑटोमेटिक मशीन्स जो खाना बनाती हैं. जो घर है वो पूरा माइस, जो माउस होते हैं, चूहे होते हैं, ऑटोमेटिक चूहे हैं यहाँ पर, तो वो साफ करते हैं. ओके, अगर कोई पक्षी बाहर से अंदर आ जाता है तो डोर्स एकदम अपने आप बंद हो जाती है, विंडोज अपने आप बंद हो जाती हैं. अगर कोई भी कूड़ा आ जाता है अंदर तो बाहर तुरंत बाहर फेंक दिया जाता है. मतलब हर चीज़ ऑटोमेटिक है. ओवरऑल जब आप स्टोरी को पढ़ेंगे तो हम अच्छे से देखेंगे. ठीक है, तो देखिए ऐसा अभी तक पॉसिबल नहीं हुआ है. ऐसा कोई घर ही नहीं बना है जो इतना ऑटोमेटिक हो कि हर काम, हर रोज़ एक खाना बनता है और हर रोज़ वहाँ पर डिस्पोज होता है वो खाना. क्यों? क्योंकि कोई खाने वाला ही नहीं है. अरे यार, सारे लोग मर चुके हैं ड्यू टू दैट ह्यूज कैटास्ट्रॉफी. उस कैटास्ट्रॉफी की वजह से सारे लोग मर चुके हैं एंड देयर इज नोबडी, नो इनहैबिटेंट्स, एक ह्यूमन काइंड नहीं है वहाँ पर. बट स्टिल वहाँ खाना बनता है, वहाँ डिस्पोज होती हैं चीज़ें, वहाँ बैट्स लगते हैं, इवन वहाँ पे रात को पोएम्स और राइम्स चलती हैं फॉर द चिल्ड्रेन. चिल्ड्रेन आर नो मोर, no one is there, but still rhymes are going on, still everything is happening as they were living anything. सब कुछ ऐसे होता है जैसे वहाँ पर कोई रह रहा हो. एक ऑटोमेटिक, ओवरऑल पूरा ऑटोमेटिक हर चीज़. सो दिस इज़ वॉट आर फ्यूचर, आर
upcoming future. But yet, the machines, who are machines enough brave or enough intelligent to tackle each and every problem, हर चीज़ की problem का solution देख रहे हैं. अपने आप खाना बना लिया, अपने आप हर सफाई कर ली, चूहों ने सफाई कर ली, हर चीज़ अपने आप कर ली. But yet, they are so foolish and devilish machines are unable to understand कि यार वहाँ पर कुछ है ही नहीं. Then no one there present, no human is there. तो किसके लिए यार इतना खाना बनना है, किसके लिए खाना बनता है, किसके लिए झाड़ू लगता है, किसके लिए क्या होता है, किसके लिए राइम्स बजती हैं, किसके लिए बेड बनता है, कोई है ही नहीं वहाँ पर. But even machines are doing so. Though here contrast ये है कि Ray Bradbury, he's showing that machines are very great. They have a very extreme power to do all the work. Automatic एकदम, मतलब वहाँ पर अगर कोई चला गया तो इंसान बस लेटेगा, बाकी सारा काम मशीन करेंगी, isn't it? But still, next contrast character क्या है? Still, machines are so foolish that they are being having a so much memory cards, being having a so much hard work, they are unable to identify कि यहाँ पर यार कोई है ही नहीं, हम खाना किसके लिए बना रहे हैं. So that's the difference between a human mind and a machine mind. अब machine mind को कितना भी advance कर लें, वो human mind के जितना advance नहीं हो सकता. यहाँ पर एक कॉन्ट्रास्ट कैरेक्टर, ये कॉन्ट्रास्टिंग समरी दी गई है बाई ब्रैडबरी, ओके, कि मशीन्स चाहे कितना भी कुछ कर लें बट दे आर नॉट वाइस और क्लेवर इनफ एज आर ह्यूमन माइंड. नेक्स्ट टाइटल हम पे आते हैं, ठीक है. नेक्स्ट टाइटल यहाँ पे ये होता है, दे विल कम सॉफ्ट रेन. देखो एट द लास्ट दे विल कम सॉफ्ट रेन, एक बारिश होगी जिसकी वजह से, देखिए क्या होता है यहाँ पर. Due to some mistake, you all know machines don't have mind. उन्हें पता नहीं क्या अच्छा हो रहा है क्या बुरा हो रहा है. So due to few mistake, वहाँ पर उस पूरे घर में आग लग जाती है and पूरा घर बर्बाद हो जाता है, जल जाता है पूरा घर, okay? So at the last days, जो machines हैं, क्योंकि उन्हें पता चल चुका है कि हाँ भाई आग लग चुकी है, तो they said कि throw water. So their mice are coming, okay? Mouse आ रहे हैं, water फेंक रहे हैं, ओके. देयर इज अ मशीन हु आर थ्रोइंग वाटर बट स्टिल द फायर इज अनएबल टू एक्सटिंग्विश बिकॉज इट हैज स्प्रेड विद एबनॉर्मल स्ट्रेंथ एंड इट रुइंस ऑल द हाउस, इट डिस्ट्रॉय ऑल द हाउस. एंड एट द लास्ट द मोरल ऑफ द स्टोरी इज मशीन्स आर वाइज इनफ बट नॉट मोर देन ह्यूमन्स. ह्यूमन्स को अगर पता चल जाए आग लगी तो किसी ना किसी तरीके से बुझा देंगे, बट मशीन्स they are not unable to understand that aag lagi hai, ise bujhana kaise hai. And at the last everything just ruin in the flame of the fire. And that's why there is a hope. The title also seek for a hope that there will come soft rain so that the entire house could be safe through that rain. So there is a hope. Okay, yahan par aap likhenge that Ray Bradbury has told about the hope. Okay, he is in hope ki yahan par barish aayegi jo jisse hamara jo ghar hai wo bach sakega. Okay, so I hope aapko summary pata chal gayi hogi. Ek baar ise zarur dekhenge. Ek maine ideal picture lagayi hai. Okay, the house is fully automatic, har cheez automatic hai, but due to a silly mistake the house catches fire and still the house is unable to understand how to extinguish or how to get relaxed with this fire. And at the last, everything just ruined out. Okay, I hope you're clear with the title, because title is a very interesting and you're going to have one question, surely one question from this title. The, what's the meaning of the title? What the title want to convey? You're going to have one question from this title. So please be very careful about it. Okay? First maine reason kyun bataya? Kyunki there's a poem. Okay, there's a poem which is reciting there will come soft rain. Isliye yahan par ek title bana gaya. Theek hai? And next, there's
a heavy rain at the last, there's a soft rain at the last, which extinguish the fire. Okay, the flame of fires. Yeah, let's move to the story. Before that, let's have a very quick introduction of Ray Douglas Bradbury. अगर आप इनके बारे में और जानना चाहते हैं, आप मेरी क्लास 10th की शॉर्ट स्टोरी दे लाइक ऑल समर इन अ डे देख सकते हैं, उसमें मैंने बहुत अच्छी तरीके से इनके बारे में बताया गया है, ठीक है? सो रे डगलास ब्रैडबरी, ही वाज बोर्न ऑन ऑगस्ट 22, 1920 इन वैकन लियोन्स, ओके? ही वाज बोर्न इन Waukegan, Illinois. One of the most prominent American fantasy science fiction. इनके इंट्रोडक्शन में ये चीज़ आपको अगर बाई चांस आ जाता है, भूल भटके से आ जाता है, तो आपको इनके इंट्रोडक्शन में ये जरूर लिखना है दैट ही वॉज अ अमेरिकन फैंटेसी साइंस फिक्शन हॉरर मिस्ट्री फिक्शन राइटर. ओके, क्या क्या लिखते थे ये? ही वॉज द प्रोमिनेंट वेरी फेमस American fantasy, science fiction, the one science fiction which we are going to do today, okay, it's a science fiction story, horror and mystery fiction writings of writers of the 20th and 21st centuries, okay, this is the introduction of Ray Douglas Bradbury, okay, see, I've also made two drops, okay, yeah. Let's start. I hope you are clear with this face, this introduction. Very important. He is a science fiction writer who used to write science fiction type stories. Let's quickly dive into the topic. Let's quickly start the topic. Okay. I hope आपको दिख रहा होगा. अगर कोई problem हो रही है, please do tell me in the comment section. Or else you could open your textbook. ठीक है? और I think हमारे textbook और जो मैं लाया हूँ PDF फुल होगी, पिछली बार की तरह नहीं होगी आदि, isn't it? Let me check at once. I think so, it is full. Okay, let's start. So, story opens with a very futuristic setup. Okay, बहुत ही interesting setup से story start होती है. It opens at 7 o'clock. Okay, the time is 7 o'clock. तो यहाँ पर जो clock है वो बार बार बजती है. Okay. In order to wake the pupil, कि सुबह के 7 बज चुके हैं, प्लीज़ जल्दी उठ जाइए, ओके? सुबह के 7 बज चुके हैं, उठ जाइए जल्दी, जा. But आप सबको पता है, प्लीज़ यहाँ पर जितनी भी बातें होंगी that are ideal, वो ideal हैं, real नहीं है. There are no inhabitants, कोई human kind वहाँ पर exist नहीं करता है. They are assuming, the machines are just assuming that someone is there and they are listening to our talks, but no one. In real, no one is there. It is just a dissolent, indolent, and you could say very solitude house, isn't it? So let's start the story. I hope this is clear to you. This is clear enough. In the living room, the boy's clock sang tick-tock, 7 o'clock. Time to get up, time to get up, 7 o'clock, as if it were afraid that nobody would. The morning house had lay empty. The clock ticked on, repeating and repeating its sound into the emptiness. 7:09, 7:09, breakfast time, 7:09. Yeah. So, क्या है? Living room की बात हो रही है यहाँ पर. Living room में एक voice clock लगी हुई है. Okay. आयरनी देखिए बेटा, यहाँ पे आयरनी देखिए आप लोग, कि इंसान जो है वो मर चुके हैं बट घर को कुछ नहीं हुआ है. जो घर की चीज़ें हैं, इवन द क्लॉक इज स्टिल अलाइव. हमारी क्लॉक एग्जॉस्ट हो जाती है कुछ समय के बाद, बट दिस क्लॉक हैज एन इटर्नल पावर जो अभी तक बंद ही नहीं हुई है, इजंट इट? सो दिस इज वन ऑफ द आयरनी. सो लिविंग रूम की बात हो रही है. लिविंग रूम में एक वॉइस क्लॉक है. वॉइस क्लॉक मतलब जो आवाज़ ललकालती है, ठीक है? आपने पहले देखा होगा, पहले के ज़माने में है ना, मूवीज़ में देखा होगा कि जो क्लॉक्स होती थी जब 12 बजते थे या कुछ भी ऐसा स्पेसिफिक टाइम होता था, तो एक मुर्गा, इजंट इट, अ कॉक यूज्ड टू कम आउट एंड स्प्रैंग वेरी लाइक हॉरिबली, बहुत जोर से स्प्रैंग करता था, कूदता था एकदम से वो निकल कर,
है ना, और बोलता था जल्दी से, फिर अंदर घुस जाता था। इस टाइप की क्लॉक है यहाँ पर, ओके। तो वो बता रही है कि समय क्या हुआ है, 7 बज चुके हैं, ओके, 7 o'clock, टाइम टू गेट अप। जो टिक टॉक करती हुई वॉइस है, जो क्लॉक है, वो 7 बजे का अलार्म लगा होगा परहैप्स, तो वो बोल रही है कि सुबह हो चुकी है, उठने का समय हो चुका है, 7 बज चुके हैं, ओके। एज इफ इट वर अफ्रेड दैट नोबडी वुड, और जो क्लॉक है वो डर रही है, दैट इट इज फीलिंग अफ्रेड कि कोई नहीं उठेगा, ओके। मतलब कहना चाह रहे हैं दैट वो तब तक बोल रही है जब तक कोई उठ ना जाए, इजंट इट, बट वी ऑल नो दैट नो ह्यूमन बीइंग इज देयर, बट जो क्लॉक है वो बोले पड़ी है, ओके। सो नेक्स्ट, द मॉर्निंग हाउस ले एम्प्टी, जो सुबह का घर था वो पूरा खाली था, ओके, कोई भी इंसान वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है। द क्लॉक टिक ऑन रिपीटिंग इट्स साउंड इन टू द एम्प्टीनेस, और जो घड़ी है वो बजती जा रही है, ओके, अपनी आवाज़ निकालती जा रही है कि भाई 7 बज चुके हैं, उठो जल्दी, ओके। बट द साउंड इज कमिंग इन एन एम्प्टी हाउस, उस क्लॉक को ये नहीं पता है कि जो घर है वो पूरा खाली है, कोई नहीं रहता है, इजंट इट। सो वो पूरे खाली घर में, पूरी मतलब जो पूरा खाली घर है उसमें आवाज़ आए पड़ी है उसकी, किसकी, क्लॉक की। 7:09 ब्रेकफास्ट टाइम, 7:09, अब 7:09 हो जाते हैं, ठीक है। पहले कितना टाइम हुआ था, 7 बजे थे तो उठने का टाइम हो गया था, अब 7:09 हो चुके हैं, तो अब वो आवाज़ लगाती कि ब्रेकफास्ट टाइम हो गया, मतलब एक स्पेसिफिक टाइम उन लोगों ने सेट कर लिया होगा कि इतने बजे हमारा ब्रेकफास्ट होगा, इतने बजे हम सोएंगे, इतने बजे खेलेंगे, इतने बजे राइम चलेगी, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है वो क्लॉक टिक करती है, उसी के अकॉर्डिंग वो बोलती है, इजंट इट। सो 7:09 हो चुके हैं, एंड फॉर देम दोस हु यूज्ड टू लिव देयर, उनके लिए शायद ये ब्रेकफास्ट टाइम हुआ करता था, तो इसलिए जो क्लॉक है वो बोल रही है कि 7:09 हो चुके हैं, ब्रेकफास्ट टाइम हो चुका है, 7 times, मतलब 7-9 times हो चुका है, एंड इट्स द ब्रेकफास्ट टाइम। इन द किचन द ब्रेकफास्ट स्टोव गेव अ हिसिंग साइन एंड इजेक्टेड फ्रॉम इट्स वार्म इंटीरियर 8 pieces ऑफ परफेक्टली ब्राउन्ड टोस्ट, 8 eggs सनी साइड अप, 16 slices ऑफ बेकन, 2 coffees एंड 2 cool glasses ऑफ मिल्क। अब देखिए, अब किचन की बात हो रही है, किचन में ब्रेकफास्ट टाइम हो चुका है ना, तो अब जो स्टोव है किचन में, ओके, उधर कोई बर्तन नहीं रखा है, कुछ नहीं रखा है, सिर्फ स्टोव अपने आप ही ऑन हो जाता है, एंड देयर इज अ हिसिंग साउंड। हिसिंग साउंड कैसे, गैस की रिलीज होने की जो साउंड होती है ना, जब हम लोग सिलेंडर बंद करते हैं, इजंट इट, दैट यू हैव सीन अ साउंड कमिंग देयर, इस तरीके से, इजंट इट, तो वो साउंड जो है वो हिसिंग साउंड होती है, जैसे कोई सांप कर रहा हो, इजंट इट। So that hissing sound is coming, okay? कहाँ से, स्टोव से, ब्रेकफास्ट के जो स्टोव है उससे हिसिंग साउंड आती है, और वहाँ से गरम गरम इजेक्ट होता है, इजेक्ट का मतलब होता है निकलना, ओके, निकलना, किसी चीज़ का पुश होकर निकलना, तो वहाँ से क्या, eight pieces ऑफ परफेक्टली ब्राउन टोस्ट, मतलब 8 pieces ऑफ टोस्ट, ओके, 8 pieces ऑफ परफेक्टली ब्राउन टोस्ट, जो टोस्ट बने होंगे शायद उसके 8 pieces निकलते हैं, 8 eggs सनी साइड अप, 8 अंडे निकलते हैं, जिनकी सनी साइड अप का मतलब होता है जिनका जो योल्क होता है ना, येलो पार्ट योल्क, वो लाइक पक्का नहीं होता, इज़न्ट इट, यू हैव सीन द ब्रिटिशर्स यूज टू ईट दिस टाइप्स ऑफ एग्स, है ना, सॉरी, जो वाइट आपकी लेयर होती है एग में वो तो अच्छे से लाइक कुक हो जाती है, बट जो येलो योल्क पार्ट होता है आपका वो कुक नहीं होता है, तो वो लोग हाफ लाइक ऐसा ही खाते हैं थोड़ा, इजंट इट। सो दैट वॉज सनी साइड अप, जिसके जो योल्क है वो ऊपर रखा हुआ था, इजंट इट, एंड 16 slices ऑफ बेकन, और बेकन इज अ टाइप ऑफ ब्रेड टाइप का होता है बेकन, उसकी 16 slices थी, 2 coffee थी और 2 glass ठंडा दूध था, इजंट, ये सारी चीज़ें उधर किचन में प्रिपेयर हो चुकी थी फॉर द ब्रेकफास्ट, मतलब इंसान को कोई काम करने की ज़रूरत ही नहीं है, सारी चीज़ें क्या है, मशीन सारी चीज़ें कर रही है, अपने आप स्टोव जल गया, अपने आप उसमें बेकन, कॉफ़ी, टोस्ट, एग, सब कुछ बन चुका है अपने आप, सिर्फ सर्व करेंगे वहाँ पर, ओके।
नाउ अब यहाँ पर डेट हो रही है, टुडे इज ऑगस्ट 4, 2026. वेरी इंपॉर्टेंट, फर्स्ट ऑफ ऑल लुक एट द डेट, टुडे इज ऑगस्ट 4, 2026. इट्स 2024 विच वी आर रीडिंग टुडे, बट द डेट हैज शोन 2026, मीन्स इट इज अ फ्यूचर स्टोरी. दैट्स व्हाई आई सेड ये एक फ्यूचरिस्टिक स्टोरी है जो कि फ्यूचर में सेट हुई है. ओके, तो इस डेट से ध्यान से समझेंगे, इस डेट से ब्रैडबरी क्या बताना चाहते हैं, इस डेट से ब्रैडबरी बताना चाहते हैं कि हमारा आने वाला जो समय है, जो आने वाला समय है वो ऐसा ही होने वाला है. जस्ट पीपल ऑफ दिस फैमिली विल जस्ट ले डाउन वेरी कूल कूलली एंड एवरी वन द मशीन्स विल डू द वर्क. जब यू हैव सीन द वन एग्जाम्पल ऑफ जापान, दैट्स द मोस्ट एडवांस्ड कंट्री, राइट? सो डेट बताई जा रही है दैट इट्स ऑगस्ट 4, 2026. ओके, 2026 मतलब फ्यूचर की डेट है. सेट अ सेकेंड वॉइस फ्रॉम द किचन सीलिंग, मतलब किचन सीलिंग से सेकेंड वॉइस आती है. ओके ओके, सो इट्स द स्टोरी ऑफ फ्यूचर 2026. ओके, क्या है डेट? ऑगस्ट 4, 2006. सेकेंड क्लॉक जो है वो बोलती है, सेकेंड वॉइस आती है क्लॉक से, दैट टुडे इज ऑगस्ट 4, 2026. ओके, जो कि कहाँ लगी है? किचन सीलिंग, किचन के ऊपर लगी है, इजंट इट? नेक्स्ट, इन द सिटी ऑफ एलनडेल कैलिफोर्निया, इट रिपीटेड द डेट 3 times फॉर मेमोरी सेक. नाउ जो क्लॉक है वो बोलती है कि एलनडेल कैलिफोर्निया में आज 4th अगस्त 2026 डेट है, मतलब परहैप वो फॉर द सेक बोल रही है, और उसने डेट को 3 times रिपीट किया अच्छे से जिससे कि लोग अच्छी तरीके से उसे सुन पाए, है ना? तो उसने 3 बार डेट को रिपीट किया फॉर द सेक ऑफ द पीपल. ओके, जिससे कि लोगों की मेमोरी में फिट हो जाए कि हाँ भाई आज 4 अगस्त 2026 ही है. ओके, नाउ टुडे इज मिस्टर फेदरस्टोन्स बर्थडे, टुडे इज द एनिवर्सरी ऑफ टिलिटा'स मैरिज, इंश्योरेंस पेबल एज आर द वॉटर वेल्स एंड लाइट बिल्स. अब नाउ सी द आयरनी अगेन, दिस होल स्टोरी हैज द आयरनी, है ना? सी द नेक्स्ट सटायर. देखिए, लोग पैदा हुए, बड़े हुए और हमले में मर गए, बट स्टिल दिस हाउस अनाउंसिंग द बर्थडे ऑफ पीपल, द लाइक इंश्योरेंस, लाइक इंश्योरेंस, द इंश्योरेंस ऑफ द लाइक थिंग्स. अरे यार, जब जो लोग हैं ही नहीं तो इंश्योरेंस कौन देगा? जब मर चुके हैं तो जन्मदिन किसका मनाओगे तुम, है ना? सो हियर इट्स अ वेरी स्ट्रेंज स्टोरी, राइट? रिटन बाई डाउग्लास. इट्स अ वेरी स्ट्रेंज. सो जो क्लॉक है वो क्या कहती है कि टुडे इज मिस्टर फेदरस्टोन्स बर्थडे, आज मिस्टर फेदरस्टोन का बर्थडे है, आज उनका जन्मदिन है. ओके, आज मिस टिलिटा की मैरिज एनिवर्सरी है, इंश्योरेंस आज पे होगा. ओके, आज इंश्योरेंस पे होगा किसके लिए? फॉर द वाटर गैस एंड लाइट बिल्स. और जो वाटर गैस और लाइट बिल्स के लिए आज इंश्योरेंस बिल हो, मतलब इंश्योरेंस जो है वो लाइक पे होगा, इजंट इट? सो आप यहाँ पे एक चीज़ देखिए, दैट पीपल हैव बीन डाइड अ डेकेड अगो. ओके, परहैप्स ईयर अगो, 10-15 years ago, बट स्टिल दिस हाउस एक्ट एज देयर इज लिविंग समवन. और उनका इंश्योरेंस आ रहा है, उनकी बर्थडे आ रहा है ना? कोई है नहीं पर फिर भी उनका जन्मदिन ये घर जो है वो अनाउंस कर रहा है ना? नेक्स्ट, समवेयर इन द बोल्स रिलेज क्लिक्ड मेमोरी टेप्स ग्लाइडेड अंडर इलेक्ट्रिक आईज. नाउ देयर इज एन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है कैमरे की तरह. तो वहाँ पे बॉल में, समवेयर इन द बॉल्स रिलेज क्लिक्ड, रिले का मतलब होता है स्विच. ओके, तो बॉल में शायद वो जो ऑब्जेक्ट है, कैमरा लाइक ऑब्जेक्ट, वो दीवार पे लगा हुआ है जिसका जो बटन है वो क्लिक होता है, और जो मेमोरी टेप है जिसका, कि मेमोरी टेप मतलब जिसका मेमोरी कार्ड है
ओके, वो ग्लाइड होता है, ग्लाइड का मतलब होता है किसी के ऊपर गोल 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 करके ऐसे मूव करना, इजंट इट? सो देयर इज ग्लाइडिंग अंडर द इलेक्ट्रिक आइस, मतलब जो इलेक्ट्रिक आइस है, इलेक्ट्रिक आइस आप समझ सकते हैं कैमरा, कैमरा टाइप, ओके, कैमरा की तरह एक ऑब्जेक्ट है इलेक्ट्रिक आई, जैसे पहले नहीं चलता था, आपने कार्टून्स में देखा होगा देयर इज एन आई जो कैमरे की तरह वर्क करती है, इजंट इट? तो उसी की तरह यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक आई है जो क्या करती है, जिसके रील जो रिले है, जिसके जो आप कह सकते हैं स्विच है, वो क्लिक होता है और उसका मेमोरी कार्ड जो है वो इस तरह गोल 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 घूमता है, इजंट इट? तो यहाँ पर रे ब्रैडबरी ने टेक्नोलॉजी तो बताई है बट ओल्ड फैशनेबल टेक्नोलॉजी बताई है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, जैसी सिचुएशन है आपकी, ओके? नेक्स्ट, eight one tick tock, 8:01 clock, off to school, off to work, run 8:01, but no door slammed, no carpet took the soft tread of rubber heels. Matlab, now perhaps this is the time for everyone's work, sabke kaam ka time ho chuka hai, 8:01 matlab 8:05 ho chuke hai, 8:01 ka matlab hai 8:05, है ना? अगर हम एक बार क्लॉक को देखें तो देयर इज 12, 1, 2, 6, 9, इस तरीके से हमारी क्लॉक होती है, तो कितना टाइम हो चुका है आप खुद देखेंगे, 8:08, लाइक यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 8, ओके, तो टाइम इज 8:01, 8:01 का मतलब 8:05, ठीक है, इस तरीके से. सो एट 8:01 टिक टॉक, 8:01 o'clock, ऑफ टू स्कूल, ऑफ टू वर्क, मतलब स्कूल जाने का समय हो चुका है, ऑफिस जाने का समय हो चुका है, काम करने का समय हो चुका है, बट नो डोर स्लैम्ड, मतलब कोई भी डे जो देयर इज नो डोर विच इज शट, स्लैम्ड का मतलब होता है शट, क्योंकि यार कोई डोर बचा ही नहीं है ड्यू टू दैट कैटास्ट्रोफी, ड्यू टू दैट लाइक आप कह सकते हैं उस तबाही में जो डोर हैं वो सारे जल चुके हैं, इजंट इट? तो कोई डोर नहीं है, कोई कारपेट नहीं बिछी हुई है, नो कारपेट टुक द सॉफ्ट थ्रेड ऑफ रबर हील्स, मतलब कोई भी कारपेट में देयर इज नो रबर हील्स, ओके, नो कारपेट टुक द सॉफ्ट थ्रेड ऑफ रबर हील्स, मतलब कोई भी उस कारपेट में नहीं चल रहा है, मतलब किसी की हील्स की आवाज़ नहीं आ रही है, ओके, हर चीज़ खाली है, बट हाँ वो काम जो पहले होता था वो चल रहा है, इजंट इट? सो जो कारपेट है वो पूरा खाली है, जस्ट ऐसा बताया जा रहा है जैसे यहाँ पर कोई चल रहा हो, ओके? नेक्स्ट, इट वॉज रेनिंग आउटसाइड, द वेदर बॉक्स ऑन द फ्लावर ऑन द फ्रंट डोर सैंक क्विकली. अब यहाँ पे एक वेदर बॉक्स है, वेदर बॉक्स मतलब जो वेदर को बताता है, जो सामने की डोर की तरफ यहाँ पे वेदर बॉक्स है जो कि बताता है वेदर के बारे में, तो आज शायद बारिश हो रही है तो वो बता रहे हैं कि बाहर बारिश हो रही है, ओके, बाहर जो है बारिश हो रही है. फ्रंट डोर सैंक क्विकली, मतलब जो बाहर की डोर है उसने कहा जोर से, रेन रेन गो अवे, अम्ब्रेलास रेन कोट फॉर टुडे, मतलब बाहर बारिश हो रही है, सब अपने अपने रेन कोट अपने अपने अम्ब्रेलास ले जाओ, ओके. एंड रेन टैप्ड ऑन द एम्प्टी हाउस एकोइंग, और जो रेन का जो टैप है, टैप मतलब जो ये आवाज़ आ रही थी रेडियो से, रेडियो है या व्हाट, देयर वाज लाइक बॉक्स ना, एक वेदर बॉक्स है, तो जो वेदर बॉक्स है उसकी आवाज़ पूरे घर में एको कर रही थी, ओके, दो नो वन इज देयर. मैं हर मोड़ पर आपको बताऊँगा कि कोई वहाँ पर नहीं, फिर भी हर चीज़ हो रही है, कोई इंसान वहाँ सुनने वाला नहीं है पर फिर भी हर कोई बोल रहा है, ओके. आउटसाइड द गैराज चिम्ड एंड लिफ्टेड इट्स डोर टू रिवील द वेटिंग कार, आफ्टर अ लॉन्ग वेट द डोर संक डाउन अगेन. नाउ अ वेरी फनी थिंग, जो गैराज के बाहर है देयर इज अ चिम्ड, मतलब एक बेल रिंग है, ओके, तो एक बेल जो है वो रिंग होती है. आउटसाइड द गैराज चिम्ड एंड लिफ्टेड इट्स डोर टू रिवील द वेटिंग कार, मतलब जो गैराज के बाहर एक लाइक आवाज़ आती है, ओके, एंड जो डोर है वो ऊपर उठ जाता है, ओके, वो इसलिए मतलब उठ जाता है
जिससे कि कोई कार अंदर जा रही हो, मतलब वो उसे ऐसा लगता है जैसे कोई कार अंदर जा रही हो, ओके, बट देयर इज नो कार, कोई कार नहीं है, ओके, बट ऐसा लग रहा है उस डोर को कि हाँ कोई कार ऊपर जा रही है, कोई कार अंदर जा रही है, तो इसलिए वो ऊपर मतलब ओपन हो जाता है, ओके, और फिर कोई भी मतलब बहुत देर वेट करने के बाद, क्योंकि कोई कार नहीं जा रही होती, आफ्टर लॉन्ग वेट द डोर संक डाउन अगेन, मतलब डोर जो है वो दोबारा बंद हो जाता है, ओके, उसने पहले तो देयर इज अ साउंड, एक साउंड आई, चिम्ड साउंड आई, मतलब आप कह सकते हैं कार की उसकी साउंड आई, बेल की, एक बेल बजी, इजंट इट, डोर खुला, उसने काफ़ी देर वेट किया कि कोई कार आएगी शायद अंदर गैराज में, कोई जब कार नहीं आई तो वो दोबारा बंद हो गया, कार आती भी कैसे, कोई था ही नहीं उधर, इजंट इट। नेक्स्ट, एट 8:30 द एग्स वर श्रिवल्ड एंड द टोस्ट वॉज लाइक स्टोन, और 8:30 पर, 8:30 मतलब 8:30 बजे, ओके, एट 8:30 जो एग्स थे, है ना, जो एग्स अभी बनाए थे थोड़ी देर पहले 7:09 पर, जब एग बन रहे थे 7:09 पे, तो 8:30 बजे जो एग्स हैं वो श्रिवल्ड हो जाते हैं। श्रिवल्ड का मतलब क्या होता है भाई, यू कुड से कड़क हो जाते हैं, इज़न्ट इट, श्रिवल्ड मतलब जो एग्स हैं वो कड़क हो जाते हैं, और टोस्ट जो है वो बिल्कुल मतलब स्टोन की तरह कड़क हो जाता है वो भी, ओके, श्रिवल्ड मतलब ड्राई हो जाते हैं, ठीक है, सूख जाते हैं जो एग है। देखो उन्होंने ब्रेकफास्ट तो कर दिया पर कोई खाने वाला ही नहीं है, तो ब्रेकफास्ट ऐसे ही रखा है, ओके, नो वन इज देयर बट स्टिल ब्रेकफास्ट इज कीपिंग ऑन द डाइनिंग टेबल, ओके, इट इज़ ऑन द डाइनिंग टेबल बट नो वन इज देयर टू ईट, तो वो रखे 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 रखे, खाना जब हम चाहते हैं तो रखे रहते हैं, कैसा हो जाता है, कड़क हो जाता है, राइट, तो ऐसा ही एग के साथ हुआ, एग जो है वो ड्राई हो चुके हैं, श्रिवल्ड का मतलब है ड्राई, और जो टोस्ट है वो बिल्कुल हार्ड हो चुका है, स्टोन की तरह हार्ड हो चुका है, ओके। नेक्स्ट, एंड एल्यूमिनियम वेज स्क्रैप्ड देम इनटू द सिंक वेयर हॉट वाटर रेल देम डाउन अ मेटल ट्रॉट विच डाइजेस्टेड एंड फ्लश्ड देम अवे टू द डिस्टेंट सी। नाउ अब जो एल्यूमिनियम की वेट, वेट का मतलब होता है कील टाइप, जिसने उसे रोके रखा हो, ओके, वो जो कील है वो हटती है, रिमूव होती, स्क्रैप मीन्स रिमूव, ओके, सिंक से जो कील है वो रिमूव होती, मतलब कील मतलब दिस इज अ लिड टाइप स्ट्रक्चर, ढक्कन की तरह स्ट्रक्चर है, तो वो हटता है, ओके, एंड जो ओके वो हटता है देम इनटू द सिंक when hot where hot water wills them down a metal trough which digest and flush them away to the distant sea, jahan se garam pani jo hai us sink se girta hai, okay, aur us metal trough, okay, them down a metal trough, aur ek nali, metal trough ka matlab hai pipeline structure, jo pipe ki tarah structure hai usse wo jo khana hai jo sook gaya tha, isn't it, wo khana hote hue kahan chala jata hai, sea mein chala jata hai, samudra mein, okay, wahan flushed ho jata hai, wahan chala jata hai, ओके, दूर के सी में, दूर के समुद्र में उस खाने को फेंक दिया जाता है जब वो बेकार हो जाता है, ओके, समझ पा रहे हैं, देखो खाना बना पर किसी ने खाया नहीं, खाना सूख गया थोड़ी देर बाद, तो वो खाना कहाँ गया, सिंक में गया, सिंक में एक पाइपलाइन स्ट्रक्चर है उससे पास होते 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 फ्लश कहाँ कर दिया, एक दूर के समुद्र में उसे फ्लश कर दिया गया, ठीक है। द डर्टी डिशेज वर ड्रॉप्ड इनटू अ हॉट वॉशर एंड इमर्ज्ड ट्विंकलिंग ड्राई, और जो गंदी डिशेज थी खाना वाली उन्हें हॉट वॉशर में मतलब गर्म पानी में रख दिया और उसे फिर बाद में धोकर सुखा दिया, इजंट इट, सो दिस इज़ द थिंग विच इज़ गोइंग टू विच वर हैपिंग, ओके, इन द एब्सेंस ऑफ इनहैबिटेंट्स। देन नेक्स्ट टाइम इज सेट 9:15 सेंग द क्लॉक टाइम टू क्लीन, मतलब 9:15 हो चुके हैं, ओके, अब जो क्लॉक है वो कहती है कि साफ करने का टाइम हो चुका है, ओके, मतलब घर को साफ करने का टाइम हो चुका है। आउट ऑफ वेरेंट्स इन द वॉल टाइनी रोबोट माइस डार्टेड, मतलब देयर इज अ होल, ओके, चूहों के लिए बिल बनाई गई है घर पे, तो वो बिल से दरवाजा खुलता है, ओके, वो बिल खुलता है, आउट ऑफ वेरन, वेरन का मतलब होता है दीवार में एक ग्रुप, छेद का एक ग्रुप पूरा, ओके, तो वो पूरा एक ग्रुप जो है छेद का वो खुलता है, जहाँ से छोटे छोटे चूहे रोबोट जो होती हैं वो जा रही होते हैं। डार्टेड का मतलब होता है गोइंग, ओके, तो वो जो
चूहों का ग्रुप होता है, पूरा समूह होता है, वो एक साथ चल देता है घर को साफ करने के लिए, ठीक है। वो एक रोबोट माउस है, कोई रियल के माउस नहीं है, रोबोट माउस है वो, ठीक है। नेक्स्ट, ओके, दे टर्न, दे थग्ड अगेंस्ट चेयर्स व्हीलिंग देयर मॉस्चराइज्ड रनर्स नीडिंग द रन द रग नैम सकिंग जेंटली एट हिडन डस्ट देन लाइक मिस्टीरियस इन्वेडर्स दे पॉप्ड इनटू द बोरोस दे पिंक इलेक्ट्रिक आईज फेटेड द हाउस वॉज क्लीन। नाउ जो चूहे हैं दे थग, थर्ड मतलब क्या होता है, क्रैश हो जाना, वो चेयर से क्रैश हो जाते हैं, मतलब उन्हें देखो एक रियल जो चूहा होगा उसके अंदर माइंड होगा, ब्रेन होगा, उसे पता होगा कि उसे सेंस हो जाए कि आगे अगर कोई खतरा है तो हम हट जाते हैं, बट अ रोबोट डोंट हैव एनी माइंड, बट सो दे क्रैश अगेंस्ट चेयर्स, वो चेयर से क्रैश हो जाते हैं, ठीक है, चेयर से एकदम टकरा जाते हैं। देन व्हीलिंग देयर मॉस्चराइज्ड मॉस्चराइज रनर्स, मतलब फिर अपने जो हेयर्स होते हैं चूहों के मुंह पे हेयर्स होते हैं ना, तो मॉस्चराइज उसे ही कहा गया है, तो उनकी मूछें ही हैं वो इधर उधर रन करने लगती हैं। नीडिंग द रग नैप, और जो कारपेट है, रग नैप का मतलब जो कारपेट है उसे क्लीन करने लगती हैं, ओके, उसे रेज करने लगती हैं। सकिंग जेंटली एट हिडन डस्ट, और जो डस्ट है, जो भी घर पे थोड़ी सी छुपी हुई डस्ट है, उसको साफ करने लगते हैं, कौन, ये चूहे। देन द मिस्टीरियस इन्वेडर्स दे पॉप्ड इनटू द बोरोस द पिंक इलेक्ट्रिक आईज फेटेड, और तभी क्या होता है, जो हिडन डस्ट है, द मिस्टीरियस इन्वेडर्स दे पॉप्ड इनटू देयर बोरोस, मतलब एक मिस्टीरियस इन्वेडर्स की तरह, इन्वेडर्स मतलब जो हमला करने वाले होते हैं, मतलब ऐसा अटैकिंग पोजीशन में एकदम आ जाते हैं और अपने बरोस में, अपने घर में से, अपने घर में सारी जो गंदगी ली होती है उन्होंने अपने मुंह से, वो सब उधर फेंक देते हैं अपने घर पे, ओके, और उनकी जो आईज हैं, ओके, द पिंक इलेक्ट्रिक आईज फेडेड, उनकी पिंक इलेक्ट्रिक आईज जो होती हैं वो फेड हो जाती हैं, बंद हो जाती है, और घर जो है वो साफ हो जाता है, मतलब जब वो घर साफ करते हैं तो उनकी आईज पिंक हो जाती हैं, अपना सारा कूड़ा पूरे घर का लेकर अपने ही बिल में छोड़ देते हैं और फिर वो दोबारा अपने बिल में घुस जाते हैं, ओके। नेक्स्ट, द हाउस वॉज क्लीन, घर जो है बिल्कुल साफ हो चुका था। 10 o'clock द सन केम आउट फ्रॉम बिहाइंड द रेन, नाउ 10 बज चुके हैं और जो सूरज है वो निकल चुका है, ओके, रेन से मतलब बारिश भी हो रही है और सूरज भी निकल चुका है, इजंट इट। द हाउस स्टूड अलोन इन अ सिटी ऑफ रबल एंड एशेस, और जो घर है वो बिल्कुल अकेला खड़ा है, ओके, इट इज़ ऑल अलूफ इन द सिटी ऑफ रबल, रबल का मतलब होता है रेजिडिव, मतलब जब तबाही आई होती है तो कुछ मलवा जो होता है ना, जैसे हम कहते हैं रेजिडिव पार्ट होता है ह्यूमंस का, मतलब जो पर्सन होते हैं उनका, घर का, मकानों का, पेड़ पौधों का, जो भी बचा हुआ पार्ट होता है, ऐसा तो नहीं है ना बिल्कुल गायब हो जाएगा, देयर विल बी सम रेजिड्यू, है ना, कितनी बड़ी तबाही हो थोड़ा सा रेजिड्यू वहाँ पे रहता है, तो वही रेजिड्यू है वहाँ पर, ओके, देयर इज अ रेजिड्यू, जो बचा हुआ पार्ट है वो है वहाँ पर, एंड एशेस, और सिर्फ क्या है, ऐश है, सिर्फ राख है, पूरे जगह पे जो पूरा सिटी है पूरा, वो पूरा राख और बचे हुए चीज़ों से है भरा पड़ा है, सिर्फ वहाँ पर एक ही घर खड़ा है, जो कि कौन सा है, ये वाला घर जिसकी हम बात कर रहे हैं। दिस वॉज द वन हाउस लेफ्ट स्टैंडिंग, यही एक घर बचा था जो खड़ा था बिल्कुल, ओके। एट नाइट द रूइंड सिटी गेव ऑफ अ रेडियो एक्टिव ग्लो विच कुड बी सीन फ्रॉम माइल्स, और रात के समय में पूरा शहर जो है इस पर रेडियो एक्टिव वेव्स निकलती हैं, रेडियो एक्टिव वेव्स इमर्ज होती हैं, ओके, जो कि बहुत, जो कि कुछ माइल दूर से देखी जा सकती हैं, इजंट इट, जो रेडियो एक्टिव एक्टिव रेडियो एक्टिवेशंस होती हैं, ओके, जो रेज होती हैं, एक्स रेज हो गई, गामा रेज हो गई, कॉस्मिक रेज हो गई, ये सारी देखी जा सकती हैं, इजंट इट, बहुत माइल दूर से। नेक्स्ट, 10:15 द गार्डन स्प्रिंकलर्स रिल्ड अप इन गोल्डन फॉन्ट्स
filling the soft morning air with scattering of brightness, the water pelted window panes running down the charred west side. मतलब अब टाइम दूसरा हो चुका है, 10:15 हो चुके हैं और जो पूरा गार्डन है दैट स्प्रिंकलर्स विल्ड अप इन गोल्डन, मतलब पूरा जो गार्डन है वो गोल्डन कलर के फाउंटेन से चमक जाता है. ओके, गोल्डन कलर का फाउंटेन कैसे हो रहा है? क्योंकि सुबह का टाइम है तो जो सन की ब्राइटनेस आ रही है, सन की रोशनी आ रही है, वो फाउंटेन पे पड़कर उस फाउंटेन को गोल्डन कलर दे रही है. फाउंटेन क्या होता है? जहाँ से पानी निकलता है, इज़न्ट इट? आपने देखा होगा देयर इज़ अ मेनी फाउंटेन्स, राइट? सो उस फाउंट से, फाउंट्स मतलब फाउंटेन, उस फाउंटेन से जो स्प्रिंकलर्स हैं गार्डन की वो आ रही हैं. ओके, गोल्डन कलर की. देन फीलिंग द सॉफ्ट मॉर्निंग एयर विद स्कैटरिंग ऑफ ब्राइटनेस, और सुबह की सॉफ्ट एयर जो है उसको ब्राइटनेस से फिल कर रही है, मतलब एयर को भी गोल्डन लुक दे रही है कि जो रेज हैं सन की. द वाटर पेल्टेड विंडो पेन्स, और जो वाटर है वो लाइक विंडो की जो पेन्स हैं, विंडो ग्लासेस हैं, उनसे पानी जो है वो गिर रहा है, क्योंकि बारिश हुई थी ना तो इसलिए वहाँ से पानी टपक रहा है. रनिंग डाउन द charred west side where the house had been burned, evenly free of its white paint. और जो घर है उसका जो charred का मतलब होता है ब्लैक, चारकोल टाइप, क्योंकि पहले देखो अटैक हुआ था. ओके पहले अटैक हुआ था तो क्या हुआ था, देयर पूरा घर जो है वो ब्लैक हो गया था. ओके, पूरा घर जो है ऑब्वियसली बॉम्ब अटैक हुआ है तो पूरा घर जो है वो चारकोल से ब्लैक हो गया था. सो यहाँ पे कह रहे हैं कि जो घर है वो बेस्ट साइड से तो क्या हो गया है, ब्लैक हो चुका है, पूरा चार्ट हो चुका है, और बाकी सारा जो है तो क्या कहना चाह रहे हैं कि वहाँ से पानी गिर रहा है जहाँ से जो पूरा घर है वेस्ट साइड से वो ब्लैक हो चुका था. ओके, सिर्फ बैक जो वेस्ट साइड है हाउस की वो जलने की वजह से काली हो चुकी थी, बाकी सारी साइड जो है वो वाइट पेंट से बनी हुई थी. ओके, वेयर द हाउस हैड बीन बर्न. नाउ द एंटायर right, the water pelted window panes running down the charred west side where the house had been burned, जहाँ से घर जला हुआ था. ओके, evenly free of its white paint, जो कि और बाकी का जो west side को छोड़कर बाकी सारा side जो है वो white paint था evenly. ओके, सिर्फ एक west side है जो कि क्या थी हमारी, that was black, isn't it? The entire west face of the house was black, save for five places. मतलब पूरा जो घर है, जो west face है घर का, वो black था, और जो सिर्फ जो घर के पांच जगह हैं वो बची हुई थी. इसलिए मतलब कहना चाह रहे हैं जो पूरा घर था, पूरा west face था घर का, वो black था, बाकी की सिर्फ पांच चीज़ों को छोड़कर. ओके, पांच जगहों को छोड़कर हर चीज़ ब्लैक थी. Here the silhouette in paint of a man moving a lawn. मतलब सिर्फ वहाँ पर जो है एक साइन था, पेंटिंग थी. सिलहूट का मतलब होता है साइन, अ साइन ऑफ पेंट. पेंट मतलब देयर इज अ पेंटिंग, पेंटिंग बनी हुई थी. किसकी पेंटिंग थी? एक मैन दैट वॉज मूविंग अ डॉन, मतलब लॉन, जो कि खेत को जोत रहा है बेसिकली. ओके, जो कि फील्ड पर काम कर रहा है, वो एक पेंटिंग वहाँ पर उस साइड में बनी हुई थी. इजंट इट? जो वेस्ट साइड है उधर. Now, here as in a photograph, a woman bent to pick flowers. और उसी के पास में एक फोटोग्राफ था जिसमें वुमन जो है, एक औरत जो है, वो फ्लावर्स को उठा रही थी. Isn't it? Still farther over the images burned on wood in one titanic like instant. और फिर भी उनकी जो पेंटिंग्स थी, ओके, जो पेंटिंग्स थी वो जल चुकी थी. ओके, जो उनकी बुट साइड थी पेंटिंग की वो जल चुकी थी. इन वन टाइटेनिक अटैक, इंस्टेंट का मतलब अटैक, एक बड़े से अटैक में, इस बड़े से अटैक में उनकी जो पेंटिंग है वो लाइक जल चुकी थी. इज़न्ट इट? नेक्स्ट,
A small boy hands flung into the air, higher up the image of thrown ball, and opposite him a girl's hands raised to catch a ball which never came down. Next, अब दूसरी पेंटिंग की बात हो रही है. दूसरी तरफ जो एक छोटा बच्चा है, ओके, वो हवा में उड़ा हुआ है. उसने अपने हाथ, दोनों हाथ हवा में उछाल दिए हैं और बॉल को फेंक आए, ओके. उसने थ्रो कर रहा है बॉल किसकी तरफ, लड़की की तरफ, ओके. लड़की की तरफ बॉल को फेंक रहा है लड़का, और लड़की जो है वो उछल कर ऊपर आसमान में उछल कर बॉल को पकड़ रही है. और पेंटिंग ऐसी है कि वो जो लड़की है वो आसमान में उछली हुई है. जैसे हम लोग ऊपर जंप करके बॉल को पकड़ते हैं ना, हम लोग वॉलीबॉल खेलते हैं तो ऊपर जंप करके वॉलीबॉल को पकड़ते हैं, इज़न्ट इट. तो वो जंप करी हुई लड़की है जो कभी नीचे नहीं आई. मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो पेंटिंग है वो ऊपर लड़की को मतलब उड़ता हुआ ही, उससे जंप करता हुआ ही दिखा रही है, ओके. और वो उस पेंटिंग में नीचे नहीं आई, ठीक है. इसके दो रीजन्स हो सकते हैं. फर्स्ट, एक तो ये पेंटिंग, क्योंकि पेंटिंग में ऑब्वियसली पेंटिंग कैन नॉट मूव, जो जैसा है वो वैसा ही रहेगा. और दूसरा ये कि लड़की जो है वो जब खेल रही थी परहैप्स तभी वो अटैक हो गया और तब वो मारी गई, जैसे वो कभी दोबारा नीचे नहीं आ पाई, वो ऊपर ही रही, इज़न्ट इट. इसके दो रीजन्स आप याद रखेंगे. नेक्स्ट, द फाइव स्पॉट्स ऑफ पेंट, द मैन, द वूमन, द चाइल्ड, द चिल्ड्रेन, द बॉल रिमेन्ड, द रेस्ट वॉज अ थिन चार्कुलेटेड लेयर. मतलब सिर्फ पेंटिंग की पांच चीज़ें बची थी जो कि मैंने अभी आपको बताई. द वन वॉज द मैन, ओके, एक आदमी. नेक्स्ट वूमन, एक औरत, चिल्ड्रेन की और बॉल की, ओके. ये पांच चीज़ें बनी बची हुई थी, मैन, वूमन, चिल्ड्रेन, बॉल, ओके. ये सारी चीज़ें बस बची हुई थी, बाकी सारी चीज़ें कैसी हो गई थी, ब्लैक, चारकोलेटेड लेयर. मतलब बाकी सब पर एक चारकोल की गहरी डार्क लेयर, एक डार्क लेयर चढ़ चुकी थी, ओके. सिर्फ यही चीज़ें, सिर्फ पांच चीज़ें बची हुई थी, द चिल्ड्रेन, द वूमन, द मैन एंड द बॉल, इज़न्ट इट. नेक्स्ट, द जेंटल स्प्रिंकलर रेन फिल्ड द गार्डन विथ फॉलिंग लाइट. और फिर दोबारा से रेन होने लगी. देयर वाज़ अ जेंटल स्प्रिंकलर रेन जो इसने पूरे गार्डन को किससे फिल कर दिया, फॉलिंग लाइट से. मतलब देयर वाज़ अ रेनिंग कैट्स एंड डॉग एंड जो लाइट है वो भी फॉल हो रही है. अनटिल दिस डे हाउ वेल द हाउस हैड कीप इट्स पीस. नाउ अब पोइट्स कहते हैं कि इतने दिनों तक इस पूरे घर ने कैसे पीस को रखा हुआ है. मतलब एवरीथिंग इज सो साइलेंट, सारी चीज़ें बिल्कुल साइलेंट है, कोई बोल चाल नहीं है क्योंकि कोई है ही नहीं वहाँ बोलने के लिए. तो यही कहते हैं डाउलास कि अनटिल दिस डे हाउ वेल द हाउस हैड कीप्ड इट्स पीस. मतलब इतने दिनों तक घर ने कैसे शांत अपने आप को रखा हुआ है. हाउ केयरफुली इट हैज़ इंक्वायर्ड हु गोज देयर, व्हाट्स द पासवर्ड, एंड गेटिंग नो आंसर फ्रॉम लोनली फॉक्सेस एंड वाइल्ड कैट्स, इट हैड शट अप इट्स विंडोज एंड ड्रॉन शेड्स इन एन ओल्ड मेडनली preoccupation with self-protection which broadened on a mechanical paranoia. Paranoia. Okay. So, जो घर है वो इंक्वायर करता है, पूछता है, ओके, हर बार पूछता है कि कौन गया वहाँ, कौन आया, पासवर्ड क्या है, ओके, पर कोई आंसर नहीं मिलता, ओके, कोई आंसर नहीं मिलता उन लोनली फॉक्स और वाइन कैट्स से, ओके. मतलब वहाँ पे सिर्फ फॉक्स और कैट ही बचे थे जो क्वेश्चंस पूछ रहे थे, जो क्वेश्चंस पुट अप कर रहे थे, बट कोई भी आंसर नहीं मिलता है. तो वो बेचारे दोबारा अंदर चले जाते हैं, विंडो से दोबारा चले जाते हैं. मतलब बाहर ले आते हैं, पूछते हैं कि व्हाट्स लाइक हु गोज देयर, व्हाट्स द पासवर्ड क्या है, कौन गया वहाँ. जब कोई आंसर नहीं मिलता क्योंकि कोई है ही नहीं आंसर देने के लिए, जब आंसर मिलता नहीं है तो वो दोबारा अपने घर मतलब दोबारा बंद हो जाते हैं, चले जाते हैं. जो वाइन कैट है मतलब रोती हुई कैट है वो चुप हो जाती है और कहाँ चली जाती है, अंदर चली जाती है. एंड ड्रॉन शेड्स इन एन ओल्ड मैडनली प्रीऑक्यूपेशन विद सेल्फ प्रोटेक्शन विच बॉर्डर्ड एज अ मैकेनिकल पैरानोइया. मीन्स और जो ओल्ड मैडनली जो ओल्ड लेडी है वो बहुत परेशान है, ओके, शी इज़ वेरी वरीड,
प्री ऑक्यूपेशन मतलब बहुत ज़्यादा परेशान है अपनी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए, ओके मतलब अपनी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए वो बहुत ज़्यादा परेशान है, विच बोदर्ड ऑन अ मैकेनिकल पैरानोइया। पैरानोइया इज ऑब्सेस्ड विथ सेल्फ प्रोटेक्शन, मतलब जब कोई बहुत ऑब्सेस्ड हो जाता है अपनी प्रोटेक्शन के लिए, ओके तो जो ओल्ड लेडी है वो अपनी प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा परेशान है कि उसकी प्रोटेक्शन कैसे हो, इजंट इट। नेक्स्ट, इट क्विवर्ड एट ईच साउंड, मतलब जो लेडी है जो लाइक फॉक्स है, ओके जो जितने भी अभी जो मैंने बताया फॉक्स हो गया और जो वाइन कैट्स हैं, इट क्विवर्ड मतलब शिवर हो जाती है, एकदम डर जाती है हर साउंड से। द हाउस डेड मतलब जो भी साउंड हाउस कर रहा था उससे ये एनिमल्स डर जाते थे। इफ अ स्पारो ब्रश्ड अ विंडो, अगर कोई स्पारो जो है, ओके स्पारो मीन्स कोई चिड़िया जो है वो विंडो को साफ करती, द शेड स्नैप्ड अप, और अगर कोई भी जो शीशा है वो बंद होता, ओके द वर्ड स्टार्टेड फ्लू ऑफ, नो नॉट इवन अ वर्ड मस्ट टच द हाउस, मतलब जैसे ही कोई स्पारो या कोई चिड़िया अंदर आने की कोशिश करती, ओके वैसे ही ये विंडोज़ जो हैं वो बंद हो जाती, ओके और अब जो हाउस है वो कहता कि कोई स्पारो एक इवन सॉरी कोई एक चिड़िया तक अंदर आने के लिए नहीं आ सकती, मतलब कोई चिड़िया तक अंदर नहीं आ सकती। देन 12 noon, अ डॉग वाइंड शिवरिंग ऑन द फ्रंट पोर्च। अब टाइम क्या होता है 12 noon, ओके 12 बज चुके हैं ना, जो डॉग है वो चिल्लाता है, ओके अब नाउ हियर द डॉग इज रियल, एक रियल डॉग है यहाँ पर, ठीक है जो परहैप्स बहुत मिजरेबल कंडीशन में है वहाँ, ओके वहाँ फंस गया है और जिसकी कंडीशन बहुत मिजरेबल है। अब ये डॉग जो है वो एक रियल डॉग है, तो एक डॉग जो है वो वाइन करता है, चिल्लाता है, शिवर करता है, कहाँ एंट्रेंस में, फ्रंट पोर्च, पोर्च का मतलब क्या होता है एंट्रेंस, ओके द फ्रंट डोर रिकॉग्नाइज्ड द डॉग बॉयज एंड ओपेंड, और जो फ्रंट का डोर है उसने डॉग की आवाज़ को पहचान लिया, वो ओपन कर लेती है, शायद वो डॉग उसी घर का है, इजंट इट, तो वो डॉग की आवाज़ को पहचान लेती है और वो उस डोर को ओपन कर देती है, ओके द डॉग वंस हग एंड फ्लैशली, वंस ह्यूज एंड फ्लैशली बट नाउ गॉन टू बोन एंड कवर्ड विद सोर्स मूव्ड इन एंड थ्रू द हाउस क्रैकलिंग मड, मतलब एक समय ऐसा था कि डॉग बहुत हेल्दी होता था जब वहाँ के लोग होते थे क्योंकि वो उसे खाना डालते थे, इजंट इट, बट आज के समय पे उसके सिर्फ हड्डियाँ रह गई हैं और सिर्फ उसके अंदर जख्म है, मतलब उसके पूरी बॉडी पर जख्म है, किस चीज़ के जख्म है, उस वॉर के, ओके उस वॉर के जख्म है। मूव्ड इन एंड थ्रू द हाउस ट्रैकिंग मड, और जो डॉग है वो अपने साथ मड भी ले आया, मतलब मिट्टी भी ले आया है वो डॉग अपने घर पे, ओके सो एंग बिहाइंड इट वाइल्ड एंग्री माइस एंग्री एट हैविंग टू पिक अप मड एंग्री एट इनकन्वीनियंस, और उसके पीछे पीछे जब डॉग आगे चल रहा होता है तो पीछे पीछे वो कंप्यूटराइज माइस आते हैं, ओके वो मशीन्स आती हैं माइस वाली, ओके और गुस्सा करती हैं बहुत कि तुमने घर को क्यों गंदा कर दिया, इजंट इट, और बहुत इनकन्वीनियंस मतलब आप कह सकते हैं असुविधा जो थी, ओके एक असुविधा से वो अंदर घर पे घुस आते हैं, ओके और गुस्सा करते करते उसको साफ करते हैं, उस मड को वो माउस जो हैं जो माइस होते थे वो उठाते हैं, इजंट इट। नेक्स्ट, फॉर नॉट अ लीफ फ्रैगमेंट ब्लू अंडर द डोर बट वॉट द वॉल पैनल फ्लिप्ड ओपन एंड द कॉपर स्क्रैप्ड रैट फ्लैश स्विफ्टली आउट, मतलब कहना चाह रहे हैं कि इवन एक पत्ता तक नहीं आ सकता था, ओके एक जो पत्ता है वो तक नहीं आ सकता था डोर के अंदर, वॉट द वॉल पैनल फ्लिप्ड ओपन एंड कॉपर स्क्रैप्ड रैट फ्लैश्ड स्विफ्टली आउट, जैसे ही कोई पत्ता तक आता था घर के अंदर तो जो बिल है वॉल पैनल का मतलब है जो बिल है चूहों का वो खुल जाता था, वहाँ से चूहे निकलकर तुरंत भाग कर एकदम से सारी गंदगी को बाहर कर देती थी, ओके यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि इवन एक कण तक नहीं आ सकता है किसका कूड़े का, इजंट इट।
Then the offending dust here or paper sneezed seized in miniature steel jaws. मतलब जो जो डस्ट है, जो पेपर है, जो हेयर्स हैं, वो सब माउस जो है वो कैच कर लेते हैं. स्नीज्ड का मतलब है कैच, के वो लोग कैच कर लेते हैं अपने किससे, छोटे छोटे पंजों से, isn't it? अपने स्टील के जॉ से. And was raised back to the barrow, और अपने बिल में दोबारा घुस जाते हैं. मतलब कोई भी अगर कूड़ा आता था, पेपर, पेज, लीफ, कुछ भी आता था, तो चूहे बाहर निकलते थे अपने बिल से और अपने जबड़े में वो कूड़ा लेकर अपने बिल में दोबारा घुस जाते थे. देयर डाउन ट्यूब्स विच फेड इन टू द सेलर. नाउ वहाँ पर एक ट्यूब था, एक लंबा सा ट्यूब था जो कि फीड इन टू द सेलर. इट वॉज ड्रॉप इन टू द साइन वेंट ऑफ एन इंसिनरेटर विच सेट लाइक ईविल बाल इन अ डार्क कॉर्नर. मतलब वहाँ पर एक तहखाना था, ओके, जो जितनी भी गंदगी थी वो चूहे जो रखते थे वो एक तहखाने में रख देते थे. देयर वॉज अ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, ओके, सो उस चीज़ में डाल देते थे. वॉज ड्रूप्ड इन टू द साइन वेंट ऑफ एन इंसिनरेटर. मतलब जो तहखाना था उसमें वो कूड़ा रख देते थे और बाद में वो कूड़ा क्या हो जाता था, जला दिया जाता था. इंसिनेट, इंसिनरेटर का मतलब है उसे जला देना, उसे उस कूड़े को जला देना. विच सेट लाइक इवन बाल इन अ डार्क कॉर्नर, जो कि कैसा लगता था, बिल्कुल लाइक इवन बाल. बाल कौन है? बाल इज अ फॉल्स गॉड इन बाइबल. बाइबल में कुछ फॉल्स गॉड हैं, ओके, कुछ मक्कार गॉड हैं, तो बिल्कुल ऐसे उन कूड़ों को जला देता था जैसे कि जो इविल बाल हैं, मक्कार जो गॉड हैं, वो डार्क कॉर्नर में रहते हैं, जैसे कि डार्क कॉर्नर में रहते थे वो लोग, ओके, उसी तरीके से कूड़ों को जो माइस हैं वो जला देते थे. नेक्स्ट, द डॉग रैन अपस्टेयर हिस्टेरिकली येल्पिंग टू ईच डोर. एट लास्ट रियलाइजिंग एट द हाउस रियलाइज्ड दैट ओनली साइलेंस वॉज हियर. The dogs ran upstairs hysterically, yelping to each door. At last, realizing as the house realized that only silence was here. और फिर जो dog हैं वो ऊपर छत पर जाते हैं, बिल्कुल hysterically. Hysterically का मतलब है पागलों की तरह. Okay, पागलों की तरह ऊपर चढ़ जाते हैं और bark करते हुए, हर door पर bark करते हुए वो लोग ऊपर जाते हैं. बट बाद में उन्हें पता चलता है कि जो पूरा घर है वो साइलेंस से भरा हुआ है, सिर्फ वहाँ पर कोई लोग नहीं है. जैसे पहले शायद ये जो डॉग्स होते थे वो ऊपर जाते थे, ओके, सबको देखने के ऊपर कौन क्या कर रहा है, तो अब कोई नहीं है उस घर में, तो वो जो रोबोटिक डॉग्स हैं वो सब क्या करते हैं, एक एक करके ऊपर जाते हैं और बाद में देखते हैं कि उधर कोई नहीं है. सॉरी, रोबोटिक डॉग नहीं, ये रियल डॉग की बात हो रही है, ठीक है, सिर्फ वहाँ पर क्या है, साइलेंस. इट स्निफ्ड द एयर एंड स्क्रैच्ड द किचन डोर. बिहाइंड द डोर द स्टोव वॉज मेकिंग पैनकेक्स विच फिल्ड द हाउस विद अ रिच वेट ओडर एंड द सेंट ऑफ मैपल सिरप. मैपल सिरप. नाउ ये जो है, इट स्निफ्ड द एयर, मतलब ये जो डॉग्स हैं वो एयर में इस तरीके से स्निफ करते हैं, इज़न्ट इट, जो डॉग्स हैं वो स्निफ करते हैं, सूंघते हैं इससे, और दिस स्क्रैच द किचन डोर, और किचन डोर को वो स्क्रैच करते हैं इस तरीके से, नकोसते हैं बेसिकली ओपन करने के लिए. बिहाइंड द डोर, और डोर के पीछे जो है एक जो स्टोव है जो कि ऑटोमेटिक अपने आप चल जाता है, वो पैनकेक बना रहा था. ओके, वो पैनकेक बना रहा था, उस पैनकेक की खुशबू पूरे घर में फैल गई थी. ओके, और देर वॉज ऑल्सो अ मैपल सीरप. मैपल सीरप भी वहाँ पर था जिसकी ऑर्डर बहुत अच्छी आ रही थी. मैपल सीरप क्या होता है? एक सिरप होता है मैपल टाइप की फ्रूट का, इज़न्ट इट, तो वो किसके साथ खाया जाता है? पैनकेक के संग ही खाया जाता है, लाइक हनी. आपने देखा होगा पैनकेक के ऊपर एक हनी टाइप लाइक लिक्विड पड़ा होता है, हनी की तरह, वो क्या होता है? मैपल सिरप. ठीक है, तो पूरे मैपल सिरप और पैनकेक की खुशबू पूरे घर में फैल गई थी, इज़न्ट इट. द डॉग फ्रंटेड एट द माउथ लाइंग एट द डोर स्निफिंग इट्स आईज टर्न्ड टू फायर. इट रेन वाइटली इन सर्कल्स बींग इट्स टेल स्पन इन अ फिंजी एंड डाइट. इट लेज इन द पार्लर फॉर एन आवर. नाउ जो डॉग्स हैं, ओके, जो डॉग हैं देवर लाइक फ्रॉन्टेड,
क्या कर रहे थे, देव देवा फ्रॉन्टेड, फ्रॉन्टेड का मतलब क्या होता है, लाल आ रही थी उनके मुंह से, पानी आ रहा था उनके मुंह में, इजंट इट। तो डॉग जो है उनके मुंह में पानी आ रहा था, लाइंग एट द डोर स्निफिंग इट्स आईज टर्न्ड टू फायर, और जब वो सूंघते हैं कि किस चीज़ की खुशबू आ रही तो उनकी आईज रेड हो जाती है, फायर, उनकी आंखों में फायर आ जाती है, और वो बहुत बुरी तरीके से ओके सर्कल करने लगते हैं, अपनी पूंछ को ही काटने लगते हैं, ओके मतलब सर्कल पीछे मुड़ मुड़कर अपनी पूंछ को ही काटने लगते हैं, ओके एंड स्पन इन अ फ्रेंजी एंड डाइड, और फिर गोल गोल घूम कर ओके क्रेजी मतलब पागल हो जाते हैं, फ्रेंजी का मतलब होता है पागल, ओके घूमते रहते हैं अपनी पूंछ को काटने के लिए, घूमते हैं और फिर थोड़ी देर बाद मर जाते हैं, ओके इट ले इन द पार्लर ऑफ एन आर, और फिर ये पार्लर में ओके पार्लर में लेटे मरे रहते हैं, मतलब देयर इज अ पार्लर, तो उस पार्लर में ये लोग मर जाते हैं और एक घंटे के लिए वहाँ पर पड़े रहते हैं। 2 o'clock sang a voice. अब दोबारा से आवाज आती है, दैट द टाइम इज 2 o'clock. ओके डेलिकेटली सेंसिंग डिके एट लास्ट द रेजिमेंट ऑफ माइस हम्ड आउट एज सॉफ्टली एज ब्लो ग्रे लीव्स इन एन इलेक्ट्रिकल विंड. नाउ अब जो माउस है ओके जो माइस का ग्रुप है पूरा वो लाइक सूंघता है दैट देयर इज समथिंग दैट इज रॉटेन, कुछ सड़ रहा है, ओके वो सेंस करते हैं कुछ सड़ रहा है, ओके सो देयर इज अ ग्रुप ऑफ माइस हम्ड अप एज सॉफ्टली एज ब्लोन ग्रे लीव्स इन एन इलेक्ट्रिकल विंड. तो क्या करते हैं वो ग्रे लीव्स जो हैं ओके जो ग्रे लीव्स हो गई उन्हें उड़ाते हैं और उनका क्या बना देते हैं हम ह्यूम्ड मतलब उनकी खाद बना देते हैं और इलेक्ट्रिकल विंड में उन्हें छोड़ देते हैं. देन 2:15 नाउ टाइम इज 2:15 द डॉग वॉज गोन. अब कुत्ते जा चुके थे. इन द सेलर द इंसेनरेटर ग्लोड सडनली एंड अ विल ऑफ स्पार्क लीप्ड अप टू द चिमनी. नाउ तहखाने में जो इंसेनरेटर है मतलब जो वेस्ट मटेरियल होता था उसको जलाने के लिए एक ऑब्जेक्ट था जिसका नाम था इंसेनरेटर. तो जो इंसेनरेटर है वो रोज हो जाता है ग्लोर मतलब वो राइज हो जाता है एकदम जल जाता है. एंड देयर इज अ वर्ल्ड ऑफ स्पार्क लीपिंग अप टू चिमनी और वहाँ पे बहुत सारा क्या हो जाता है चिमनी में आग लग जाती है मतलब कोई कूड़े वगैरह को जलाने के लिए आग जल जाती है. इजंट इट. देन 2:35 नाउ 2:35 हो चुके हैं. टाइम इज 2:35 ब्रिज टेबल स्प्राउटेड फ्रॉम पैशियो वॉल्स. अब जो ब्रिज टेबल है ब्रिज टेबल क्या होता है देयर इज अ स्केड्यूल रूटीन टेबल. ओके ब्रिज टेबल का मतलब होता था जैसे हमें पूरे दिन में क्या काम करना है उसका एक स्केड्यूल बना देते थे. ओके तो वो जो स्केड्यूल है वो आता है इट्स पर्न मतलब वो कम वो आता है फ्रॉम पेशियो वॉल मतलब कॉर्टयार्ड की जो कॉर्टयार्ड की बॉल होती है. ओके मतलब आंगन की जो बॉल होती है वहाँ से एक ब्रिज टेबल आता है एक स्केड्यूल आता है. ओके एंड प्लेइंग कार्ड्स फ्लटर्ड ऑन टू पैक्स इन अ शावर ऑफ पाइप्स. और जो कार्ड्स होते हैं जो प्लेइंग कार्ड्स होते हैं ना ताश जिसे कहते हैं वो फ्लटर हो जाते हैं ऑन टू पैड्स इन अ शावर ऑफ पाइप्स मतलब उस कैलेंडर में उस टेबल पर वो ताश जो है वो आ जाते हैं. मार्टिनस मैनिफेस्टेड ऑन एन ओकन बेंच विद एग सैलेड सैंडविच. नाउ मार्टिनस इज अल्कोहल टाइप ऑफ ड्रिंक एक अल्कोहल की तरह ड्रिंक होती है. ओके तो देयर इज अ मार्टिनस एक मतलब ड्रिंक आ जाती है. ओके ऑन एन ओकन बेंच का मतलब होता है गार्डन में जो बेंच आपने देखी होंगी लंबी लंबी बेंच उन्हें ओकन बेंच कहते हैं जो कि ओक से बनी होती है. ओक मतलब अंजीर के पेड़ से बनी होती है जो बेंच उन्हें ओकन बेंच कहते हैं. तो क्या होता है वहाँ पे अल्कोहल ड्रिंक आ जाती है ओकन बेंच पर उस टेबल पर ड्रिंक आ जाती है एग सैलेड सैंडविच आ जाता है. ओके और म्यूज़िक बजने लगता है मतलब सारी चीज़ें जब वो लोग ताश खेल रहे होते हैं ना तो ड्रिंक आ जाती है वहीं बेंच पे. ओके और एग सैलेड सैंडविच और देयर इज अ सॉन्ग म्यूज़िक बजने लगता है. इज़न्ट इट.
बट द टेबल वॉज साइलेंट एंड द कार्ड्स अनटच्ड, पर टेबल जो है वो बिल्कुल साइलेंट थी, कोई नहीं बैठा था उधर, और कार्ड्स को किसी ने छुआ भी नहीं था. ओके, कार्ड्स किसी ने छुए भी नहीं थे क्योंकि कोई था ही नहीं उधर, इज इट. At 4 o'clock, the tables folded like great butterflies back through the paneled wall. और 4 बजे जो tables हैं वो बंद हो जाती हैं, butterflies की तरह fold हो जाती हैं basically, और दोबारा से panel balls पे. Panel ball कहते हैं हम लोग, balls में structure होता है panel की तरह, जो fit करने के लिए चीज़ों को रखने के लिए, अटारी होती है ना जैसे attic, उसी की तरह structure. Okay, तो ऐसा structure आ जाता है क्योंकि उसमें वो फोल्डेड लाइक बेंच जो है वो चली जाती है. ओके, 4:30, नॉट टाइम इज 4:30, द नर्सरी वॉल्स ग्लोड. अब 4:30 हो चुके हैं, मतलब 4:30 बज चुके हैं, जो नर्सरी वॉल है वो ओपन हो जाती है. नर्सरी वॉल मतलब जहाँ से आप कह सकते हैं बहुत सारे एनिमल्स होंगे. ओके, एनिमल्स टुक शेप, येलो जिराफ, ब्लू लाइन, पिंक एंटलॉप्स, लिलैक पैंथर्स कैवोल्टिंग इन क्रिस्टल सब्सटेंस. अब एनिमल शेप ले लेते हैं अपनी अपनी. येलो जिराफ आ जाता है, ब्लू लाइन, ओके, पिंक एंटलोप क्या होता है, एक डियर की तरह, बिल्कुल जैसे हिरण होता है ना उसकी तरह एक एनिमल होता है. यू कुड चेक ऑन द गूगल टैब, आपको उधर मिल जाएगा. ओके, बिल्कुल हिरण की तरह का एनिमल होता है, लाइक पैंथर्स, लिलैक पैंथर्स. ओके, लिलैक पैंथर्स आ जाते हैं. लिलैक का मतलब होता है बॉयलेट कलर के, जैसे लिलैक कलर एक होता है बॉयल्ड कलर. ओके, तो लिलैक पैंथर्स आ जाते हैं बॉयल्ड कलर के. ओके, कैवल्टिंग इन क्रिस्टल सब्सटेंस, जो कि एक क्रिस्टल सब्सटेंस, देयर इज अ सब्सटेंस, क्रिस्टल कलर का सब्सटेंस है, उस पर जंप करने लगते हैं. ओके, द वॉल्स वर ग्लास, और जो वॉल्स होती हैं वो ग्लास की होती है. दे लुक्ड अप अपॉन कलर एंड फैंटेसी, मतलब वो कलर के ऊपर देखते हैं फिर फैंटेसी के ऊपर. ओके, दे लुक्ड आउट अपॉन कलर एंड फैंटेसी, वो बिल्कुल ऐसे लग रहे थे जैसे कलर, जैसे डिफरेंट कलर्स हो और उनके फैंटेसी. हिडन फिल्म क्लॉक्ड थ्रू द वेल ऑयल्ड स्प्रे रॉकेट्स. ओके, स्प्रे रॉकेट्स, और जो फिल्म क्लॉक्ड होती है, जो कि हिडन थी फिल्म क्लॉक, थ्रू द बेल ऑयल्ड स्प्रे रॉकेट, दैट इज अ चेयर व्हील. तो चेन व्हील की से क्या हो जाता है, वेल ऑयल्ड होती है, एंड द बॉल्स लिफ्ट, और जो बॉल्स हैं वो लिफ्ट हो जाती हैं. दे लिफ्ट, द नर्सरी फ्लोर वॉज वोवन टू रिजेंबल अ क्रिस्प सीरियल मेडो, और जो नर्सरी फ्लावर है वो किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कि क्रिस्प सीरियल मेडो, एक गार्डन हो सीरियल का, मतलब क्रॉप्स का गार्डन हो, इजंट इट. देन ओवर दिस रन एल्यूमिनियम रोचेस एंड आयरन क्रिकेट्स, एंड इन द हॉट स्टिल एयर बटरफ्लाइज ऑफ डेलिकेट रेड टिश्यू वेव्ड अमंग द शार्प अरोमा ऑफ एनिमल्स पूज, और ओवर द रेड एल्यूमिनियम रोचेस, और यहाँ पर रोचेस का मतलब होता है कॉकरोच. ओके, इन्हें हम रोच भी कहते हैं, तो कॉकरोच, तो कॉक को हटा के रोच से बोल दिया यहाँ पे, तो यहाँ पे कॉकरोच जो है वो चल रहे थे, इजंट इट. ओवर दिस रन एल्यूमिनियम रोचेस, जो एल्यूमिनियम के कॉकरोच हैं वो चल रहे थे. ओके, आयरन के क्रिकेट्स, जो पतंगे होते हैं, ओके, वो इंसेक्ट्स चल रहे थे, इंसेक्ट्स की बात हो रही है, ठीक है, आयरन के इंसेक्ट्स चल रहे थे. Next, and in the hot still air butterflies of delicate red tissue waved among the sharp aroma of animal spur. Aur red color ki jo butterfly hai, that was also going on with the sharp aroma, jo ki sharp aroma of animal spur, matlab jo animals hai unke mark, unke jo nishan the uska aroma fekte hue ja rahi thi. There was the sound like a great matted yellow hive of bee within a dark bellows, the lazy bubble of a purring loin. Aur wahan par kya tha, there was a sound like a great matted yellow hive of bee, matlab jo madhumakhiyan hain unke jhund ka, there was a buzzing sound was also coming, buzzing sound aa raha tha. Below, within a dark bellows, the lazy bubble, मतलब
जो एक लेजी कंफ्यूज साउंड, बबल का मतलब होता है कंफ्यूज साउंड, मतलब हल्की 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 पैरिंग्स लॉइन जो है वो भी अपनी बबल साउंड, अपनी कंफ्यूज साउंड को कर रहे थे, मतलब वो भी अजीब तरीके से रोर कर रहे थे लॉइंस जो है, ठीक है। नेक्स्ट, एंड देयर वॉज अ पैटर ऑफ ओकैपी फीट, एंड देयर वॉज अ पैटर, पैटर का मतलब है जो पैर है उसकी आवाज़ भी आ रही थी, देयर वॉज अ साउंड ऑफ फीट, किसकी, ओकैपी फीट, ओकैपी क्या होता है, जिराफ, ठीक है, जिराफ की, जो जिराफ है उसके पैरों की साउंड भी आ रही थी उधर। एंड द मर्मर ऑफ अ फ्रेश जंगल रेन, और जो बारिश है उसकी हल्की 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 आवाज़ भी आ रही थी, ओके, डिफरेंट टाइप्स की यहाँ पे आवाज़ें कही गई हैं। लाइक अदर हूप्स फॉलिंग अपॉन द समर स्ट्रेस्ड ग्रास, बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे कि जो हॉर्स के फीट हैं वो समर ग्रास पर सीधे सीधे चल रहे हैं, ओके, बिल्कुल मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कि जो घोड़े हैं उनकी आवाज़ आ रही हो, वो ग्रास पर चल रहे हो। नेक्स्ट, नाउ द वॉल्स डिजॉल्व इन टू डिस्टेंस ऑफ पार्च्ड ग्रास माइल और माइल द वार्म एंडलेस स्काई, और अब जो पूरी दीवारें हैं वो डिजॉल्व इन टू डिस्टेंस ऑफ पार्च्ड ग्रास, मतलब जो ग्रास है वो बिल्कुल ड्राई हो चुकी थी, सूख चुकी थी, दूर दूर तक देयर वॉज लाइक नो स्काई, ओके, देयर वॉज अ वार्म एंडलेस स्काई, मतलब बिल्कुल भी बारिश का मौसम नहीं था, पूरी गर्मी थी, जिसकी वजह से जो घास है वो बिल्कुल सूख गई थी। द एनिमल ड्रिव अवे इन टू थॉर्न बेग्स एंड वाटर होल्स, और जो एनिमल्स हैं वो थॉर्न ब्रेक्स मतलब जो छोटे छोटे शब्स हैं, स्पाइनी शब हैं, उनसे क्या कर रहे थे, दे वर ड्रॉइंग, खींचे जा रहे थे उसे, उनसे खींचे जा रहे थे। एंड द वाटर होल्स, इट वॉज द चिल्ड्रेंस आर, अब ये बच्चों का आर था, मतलब इट वॉज द टाइम टू प्ले फॉर चिल्ड्रन, चिल्ड्रन का खेलने की लाइक टाइम हो गया था। नाउ 5 o'clock, द बाथ फिल्ड विद क्लीन हॉट वाटर, अब 5 बज चुके थे, ओके, जो बाथटब है पूरा हॉट वाटर से भर चुका था। 6, 7, 8 o'clock, द डिनर डिशेज मैनिपुलेटेड लाइक मैजिक ट्रिक्स एंड इन द स्टडी अ क्लिक, और 6, 7, 8 बज चुके थे, ओके, और जो डिनर के बर्तन हैं वो इधर से उधर मैनिपुलेट हो रहे थे, कहीं इधर से उधर चले जाते, कहीं उधर से, ऐसा लग रहा जैसे कोई मैजिक ट्रिक कर रहा हो, ठीक है। एंड इन द स्टडी अ क्लिक, और देयर वॉज अ स्टडी कॉर्नर एज वेल इन द मेटल स्टैंड अपोजिट द हर्थ वेयर अ फायर नाउ ब्लेज्ड अप वार्मली, अ सिगर पॉप्ड आउट हाफ एन इंच ऑफ सॉफ्ट ग्रे ऐश ऑन इट स्मोकिंग वेटिंग। नाउ इन द मेटल स्टैंड अपोजिट टू द हर्थ, मतलब स्टोव से अपोजिटली एक मेटल का स्टैंड रखा हुआ था जहाँ पर फायर, एक गर्म आग जल रही थी, ओके, अ सिगर पोप्ड आउट, एक सिगर होता है सिगरेट की तरह, जैसे सिगरेट होता है ना, बस उसी की तरह होता है, बस थोड़ा सा बड़ा होता है सिगरेट से, तो सिगरेट जली, ओके, सिगरेट जो है वो जली, हाफ एन इंच ऑफ सॉफ्ट ग्रे ऐश ऑन इट स्मोकिंग वेटिंग, और आधी सिगरेट जो है वो जल चुकी थी, वो ग्रे कलर की ऐश में कन्वर्ट हो चुकी थी, एंड स्टिल इट वॉज वेटिंग टू कन्वर्ट एंटायरली इन टू ऐश, और जो सिगरेट है वो बिल्कुल वेट कर रही थी कब वो पूरी तरीके से ऐश में कन्वर्ट हो। 9 o'clock, नेक्स्ट टाइम 9 o'clock, द बैक्स वॉर्म्ड देयर हिडन सर्किट्स फॉर नाइट्स वर कूल हेयर, अब 9 बज चुके थे, जो बैट है, द बैट्स वॉर्म्ड देयर हिडन सर्किट्स फॉर नाइट्स वर कूल हेयर, मतलब जो बैट है वो अपने सर्किट से, देयर वाज अ सर्किट, ओके, सर्किट टाइप्स, मतलब सर्किट लगा हुआ था जो कि बैट्स को गर्म कर देता था, क्योंकि वहाँ पे रातें जो हैं वो ठंडी होती थी, ओके। नाउ 9:05, अ बॉय स्पोक फ्रॉम द स्टडी सीलिंग, मिस मैक क्लेलन, विच पोएम वुड यू लाइक दिस इवनिंग, द हाउस वॉज साइलेंट। यप, अब 9 बज चुके थे, जो बेड है दे वॉर्म देयर हिडन सर्किट्स फॉर नाइट्स वर कूल हेयर, मतलब बेड जो गर्म हो चुके थे क्योंकि रातें ठंडी थी यहाँ पर, 9:05 हो चुके थे। अब एक आवाज़ आती है ऊपर से, सीलिंग से एक आवाज़ आती है, छत से, मिस मैक्लेलन, मतलब एक पर्सन का नेम है, एक लेडी का नाम है, पर हैप्स वो छोटी थी उस टाइम पे,
है ना, तो उनका नाम है, तो वहाँ से आवाज़ जो है वो पूछती है कि आप कौन सी पोएम सुनना चाहेंगी आज, ओके आज रात आप कौन सी पोएम सुनना चाहेंगी, बट देर वॉज नो रिस्पॉन्स, कोई आवाज़ नहीं, द हाउस वॉज साइलेंट, जो घर था वो बिल्कुल साइलेंट था, कोई आवाज़ नहीं. सो द बॉय सेड एट लास्ट, सिंस यू एक्सप्रेस नो प्रेफरेंस आई शेल सेलेक्ट अ पोएम एट रैंडम. Quiet music rose to back the voice. अब क्योंकि कोई आवाज़ नहीं आई, जो साउंड है वो कहती है क्योंकि तुमने मुझे कुछ नहीं बताया, इसलिए मैं अपनी पसंद से कोई भी रैंडम पोएम चला लूँगी, मैं अपनी पसंद से कोई भी अपने मन की पोएम चला लूँगी क्योंकि तुमने कुछ बताया ही नहीं. बताएगा कौन, उधर कोई होता तभी तो बताता, isn't it? So, अब जो वॉइस है उसने क्या चलाया, आई शेल सेलेक्ट अ पोएम एट रैंडम. Quiet music rose to back the voice. Sarah Tedden said, as I recall your favorite. मतलब अब उन्होंने एक poem चलाई Sarah Tisdale की, okay? Sarah Tisdale की एक poem चलाई जो कि शायद Mac like this lady MacLennan इनकी favorite हुआ करती थी, okay? तो यहाँ पर इस poem का नाम क्या है, There Will Come Soft Rains, ठीक है, इस poem का नाम दे विल कम सॉफ्ट रेन है. और देखिए आप इस स्टोरी में ही, आयरॉनिकली आप देखिए इस स्टोरी में ही आपको पूरी पोएम यहाँ पर पढ़ाई गई है, मतलब पूरी पोएम यहाँ पे आपके सामने है, ओके ये मैं अभी आपको अभी समझाऊंगा, ठीक है. सो दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न क्यों इसका नाम, क्यों इसका टाइटल ऐसे पड़ा. सो देयर विल कम सॉफ्ट रेन्स, देयर विल कम सॉफ्ट रेन्स एंड द स्मेल ऑफ द ग्राउंड एंड सोलो सर्कलिंग विद देयर शिमरिंग साउंड्स. मतलब अब ये जो पोएम है वो स्टार्ट होती है, एक दिन बहुत ही सॉफ्ट रेन आई, मतलब गिर रही थी, ओके एक दिन बहुत सॉफ्ट रेन गिरेगी एंड इट ब्रिंग द स्मेल ऑफ द ग्राउंड, मतलब और जो ग्राउंड है उसकी जो स्मेल है वो बहुत ही ज़्यादा क्या हो जाएगी, स्मेल अर्थ की बहुत ही अच्छी आती है. मतलब कहना चाह रही हैं कि जब भी बारिश होती है तो जो अर्थ की स्मेल होती है, जो मड की स्मेल होती है, वो बहुत ही प्लीजेंट होती है. हम सबको पता है मिट्टी की खुशबू कितनी अच्छी होती है, जब बारिश होती है तो जो मिट्टी की खुशबू आती है दैट इज़ वेरी ओ माई गॉड फ्रेश योर माइंड, है ना. तो यही पोइट्रीज कहना चाहती हैं कि दे विल कम सॉफ्ट रेन्स एंड द स्मेल ऑफ द ग्राउंड एंड सोलो सर्कल विद देयर सिमरिंग साउंड. मतलब उनकी जो शाइनी ब्रिलियंट कॉल है, ओके उससे जो साउंड, उससे जो ओके ग्राउंड है उसकी स्मेल जो है आफ्टर रेन बहुत प्लीजेंट होती है. एंड सोलो सर्कलिंग विद देयर शिमरिंग ग्राउंड, और जो सोलो है, सोलो यहाँ पे एक वर्ल्ड का नाम है, ओके वो क्या करती है, एक सर्कल बनाती है, ओके और साउंड को प्रोड्यूस करती है, चिरपिंग साउंड प्रोड्यूस करती है, ओके शिमरिंग साउंड का मतलब है ब्रिलियंट कॉल, बहुत जोर जोर से चिल्लाती है. जब भी बारिश आती है तो जो शैलो चिड़िया है, शैलो चिड़िया का नाम है, वो ग्रुप बनाकर घूमती है. एंड फ्रॉग्स इन द पूल सिंगिंग एट नाइट, एंड फ्रॉग्स इन द पूल सिंगिंग एट नाइट, और जो मेंढक है वो रात के समय सिंग करते हैं, इजंट इट. एंड वाइल्ड पल्ट्री इन ट्रेमुलस प्रिम्यूलस वाइट, और जो वाइट पल्प ट्री है, वाइट पल्प का मतलब है जो वाइट पल्प ट्री है वो अपने वाइट फ्लावर्स को फ्लैटर करता है, अपने वाइट फूलों को गिराता है, इजंट इट. नेक्स्ट, रॉबिन विल बियर देयर फैदरी फायर, और रॉबिन जो है, रॉबिन एक वर्ल्ड का नाम है अगेन, ओके यहाँ पे शैलो एक चिड़िया का नाम है और रॉबिन एक चिड़िया का नाम है. तो रॉबिन्स जो हैं वो क्या करते हैं, अपने रेड पंख को, अपने रेड कोटेड पंख को क्या करते हैं, सिंग करते हैं, ओके दे रेविन विल वेयर दे फेदरी फायर व्रिस्लिंग देयर विम्स ऑन अ लो फेंस वायर. मतलब जो रॉबिन चिड़िया है वो क्या करती है, सर्किट्स पर जो सर्किट्स होते थे, ओके लो करंट के जो वायर्स होते हैं, आपने अभी भी देखा होगा कि चिड़िया जो है वो ज़्यादातर जो आपकी लाइन जा रही होती है ना इलेक्ट्रिसिटी की, तो वहाँ पे बैठी होती है वायर्स पे. तो यही एक चिड़िया है यहाँ पर रॉबिन नाम की, जो क्या करती है, जो कि रेड कलर की है, फायर रेड कलर उसका बहुत ब्राइट रेड कलर है, तो वो क्या करती है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक है कि वो कहाँ बैठेगी, वो
वायर्स पे बैठती है, सर्किट्स पर बैठती है, ठीक है। फेंस वायर मतलब जो लो फेंस के, लो करंट के वायर होते हैं जिनमें लो पोटेंशियल जाता है, उन वायर्स में बैठती है। देन एंड नॉट वन विल नो ऑफ द वॉर, नॉट वन विल केयर एट लास्ट वॉट इट इज डन। और किसी को भी कोई परवाह नहीं है वॉर की, मतलब एक सिंगल एनिमल भी अवेयर नहीं है कि आगे क्या होने वाला है। ओके, देखिए ये जो पोएम है सारा टेस्ट डेल की, ये एक वॉर पोएम है, काइंड ऑफ वॉर पोएम है। ओके, ये मैंने आई थिंक पहले पढ़ी थी, बहुत पहले, आज दोबारा पढ़ने का मौका मिल रहा है। इट्स अ वेरी गुड पोएम। ओके, जो तो इसमें कहते हैं कि किसी भी जानवर को ये नहीं पता है कि आगे क्या होने वाला है, किसी भी जानवर को ये नहीं पता है कि आगे क्या वॉर होने वाली है। ओके, एंड नॉट ओनली विल नो ऑफ द वॉर, नॉट वन विल केयर एट लास्ट वॉट विल हैपन। और किसी को कोई परवाह नहीं कि अंत में क्या होगा, क्या परिणाम होंगे, हम मरेंगे या किसी कोई परवाह नहीं, अभी सब रेन की क्या कर रहे हैं, खुशी मना रहे हैं। नॉट वन वुड माइंड नाइदर बर्ड नॉट ट्री इफ मैनकाइंड पर्निश्ड अटर्ली, मतलब किसी को कोई परवाह नहीं है। ओके, ना ही चिड़ियों को कोई परवाह है, ना ही पेड़ों को कोई परवाह है कि जब मैनकाइंड जो है, जब ह्यूमन जो है वो टोटली एक्सटिंक्ट हो जाएंगे तो हमारा क्या होगा। ओके, हमारा किसी को कोई परवाह नहीं है, नेचर को भी कोई परवाह नहीं है कि जब लाइक मैनकाइंड जो है वो टोटली एक्सटिंक्ट होगा तो हमारी कौन केयर करेगा, इजंट इट। एंड स्प्रिंग हरसेल्फ व्हेन शी वोक एट डॉन वुड स्केयरली नो दैट वी वर गॉन। नाउ इवन जो स्प्रिंग समर है, स्प्रिंग सीजन है, वो तक नोटिस नहीं करेगा कि आगे जो हमारा ह्यूमन काइंड है वो कहाँ चला गया। ओके, हमारा ह्यूमन काइंड कहाँ एक्सटिंक्ट हो गया वो भी केयर नहीं करेगा। तो आई होप आपको ये पोएम समझ आई होगी, पूरी पोएम सारा टेस्ट डेल ने लिखी है, और शायद यही रीज़न है कि इसकी वजह से लाइक ब्रैडबरी ने इस पूरी शॉर्ट स्टोरी को ये नाम दिया हो। देन अब वो जो पोएम है वो ऐसी बस्ती है फिर बंद हो जाती है। द फायर बर्न ऑन द स्टोन हर्थ एंड द सिगर फेल अवे इनटू अ माउंड ऑफ क्वाइट ऐश ऑन इट्स ट्रे, द एम्प्टी चेयर्स फेस्ड ईच अदर बिटवीन द साइलेंट वॉल्स एंड द म्यूजिक प्लेट। जो फायर है वो जल जाती है किसमें, चूल्हे में, चूल्हे पर फायर जल जाती है, और जो सिगरेट है वो कहाँ गिर जाती है, इन द हीप ऑफ लाइक क्विट ऐश ऑन इट्स ट्री, मतलब जहाँ पे जो एक्सटिंग्विश्ड है। ओके, उधर पूरा हीप बना हुआ है, उधर जो सिगरेट है वो भी बुझ जाती है, मतलब फायर जो है स्टोन की वो जल जाती है और सिगरेट जो है वो गिर जाती है हीप पर, ठीक है। ऑफ क्वाइट ऐश ऑन इट्स ट्री, जहाँ पर जो बुझी हुई सिगरेट्स थी और जो हर रोज जलती होंगी शायद, उनका पूरा एक ढेर बन चुका है उनकी ऐश का। कि द एम्प्टी चेयर फेसेस ईच अदर बिटवीन द साइलेंस बॉल्स एट द म्यूजिक प्लेट, और एम्प्टी चेयर्स जो हैं वो एक दूसरे की तरफ फेस किए गए हुए हैं, एक साइलेंट बॉल की तरफ, जहाँ पे सिर्फ क्या चल रहा है, म्यूजिक चल रहा है, ठीक है। देन एट 10 o'clock द हाउस बिगेन टू डाई, और 10 बजे जो हाउस है वो मरना शुरू हो जाता है, मरने का मतलब है सारी चीज़ें, सारे जो वर्क है वो स्टॉप हो जाता है, एक्टिविटी सारी हाउस की बंद हो जाती है क्योंकि रात का समय था। ओके, नाउ अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ आती है, ओके, हेयर जो जिसकी वजह से पूरा हाउस जो है वो जल जाता है। मैंने बताया था ना लास्ट में पूरा हाउस जो है वो बर्स्ट हो जाता है, जल जाता है, जिसके वजह से जो रेन है वो होती है उस आग को बुझाने के लिए। ओके, जो माइस हैं वो रेन करते हैं, ओके, पर वो लोग इतना, मतलब उनके पास पोटेंशियल नहीं होता है कि रेन को वो बुझा पाएँ, मतलब सॉरी फायर को वो बुझा पाएँ, और अंत में सबकी मौत हो जाती है, मतलब पूरा घर जल जाता है, isn't it? Then a wind blew, a falling tree brought crashes through the kitchen window, cleaning solvent bottles shattering over the stove. The room was ablaze in an instant. अब एक हवा चलती है जिसकी वजह से जो ब्रांच है वो गिर जाती है किचन विंडो पे,
ओके, हवा की वजह से जो किचन विंडो है उसमें ब्रांच गिर जाती है, टहनी गिर जाती है। अब वहाँ पे क्या रखा हुआ है, क्लीनिंग सॉल्वेंट रखा हुआ है, क्लीनिंग सॉल्वेंट किचन में गिर जाती है, जो ब्रांच है वो किचन में गिर जाती है। अब वहाँ पे क्लीनिंग सॉल्वेंट रखा है, मतलब जो हमारे ये नहीं होते बर्तन साफ़ करने वाले क्लीनिंग सोप्स होते हैं, लिक्विड सोप, ये जो है इसकी बॉटल गिर जाती है और इसकी बॉटल गिरकर टूट जाती है। ओके, इट शैटर्ड ओवर द स्टोव, और कहाँ गिर जाती है, जलते हुए स्टोव में, जो स्टोव जल रहा था ना उस स्टोव में बॉटल गिर जाती है। अब आप सबको पता है जो बर्तन मांजने वाली बॉटल होती है उसमें कुछ अमाउंट ऑफ एल्कोहल होता है, एंड एल्कोहल इज अ गुड फ्यूल जो कि बहुत जल्दी जलता है ना, एंड इसकी वजह से जो पूरा रूम है वो जल जाता है। द रूम वॉज अ ब्लेज इन एन इंस्टेंट, मतलब कुछ ही मिनट में पूरा रूम जल जाता है। फायर, स्क्रीम्ड अ बॉयज, द हाउस लाइट्स फ्लैश्ड, वाटर पंप शॉट वाटर फ्रॉम द सीलिंग्स, मतलब एकदम से आवाज़ आती है कि फायर, आग लग चुकी है। ओके, पूरे घर में आवाज़ चिल्लाने लगते हैं, तभी जो हाउस है वो पानी फेंकता है। ओके, वो पानी को पंप करता है सीलिंग से पानी को पंप करता है। बट द सॉल्वेंट स्प्रेड ऑन द लिनोलियम, मतलब जो फ्लोर का, जो आपने देखा हो लिनोलियम का मतलब होता है फ्लोर पे कारपेट नहीं बिछी होती है ना, फ्लोर को कवर करने के लिए पूरी कारपेट, तो वो जो आग है वो उस पूरे कारपेट पे फैल गई थी, समझ पा रहे, उस कारपेट में पूरे कारपेट फैल गई थी और उसकी वजह से पूरे घर में फैल गई थी, जिसके लिए इम्पॉसिबल था सीलिंग को, इतना अमाउंट ऑफ पानी नहीं था ऑब्वियसली जो उस आग को बुझा पाए। ओके, द लिकिंग ईटिंग अंडर द किचन डोर वाइल द बॉयज टुक इट अप इन अ कोरस, फायर फायर फायर, और पूरा जो घर है वो उसमें साउंड आने लगी, फायर फायर फायर। ओके, द हाउस ट्राइड टू सेव इटसेल्फ, डोर स्प्रैंग टाइटली शट अप बट द विंडो वर ब्रोकन बाय द हीट एंड द विंड ब्लू एंड सक्ड अपॉन द फायर, मतलब घर ने अपने आप को बचाने की बहुत कोशिश की, डोर जो है जल्दी से बंद हो गए। ओके, और विंडो जो है वो टूट गई ड्यू टू हीट, विंडो कांच की होती है ना, तो इसलिए हीट की वजह से वो विंडोज जो है वो टूट गई थी। ओके, और जो मतलब फायर जो है वो पूरी हर जगह फैल गई थी। द हाउस गेव ग्राउंड एट द फायर इन 10 बिलियन एंग्री स्पार्क मूव्ड विद फ्लेमिंग ईज फ्रॉम रूम टू रूम एंड देयर अप द स्टेयर्स, और जो हाउस है पूरा घर उसमें 10 मिलियंस लग रहा था जैसे एंग्री स्पार्क्स, मतलब 10 मिलियंस आप कह सकते हैं देव फायर, इतनी तेजी से आग फैल गई थी कि देव स्प्रेडिंग ऑल ओवर, और वो ऊपर भी चली गई थी टेरिस में। ओके, वो धीरे धीरे करके कहाँ चली गई थी, ऊपर भी चली गई थी। देन ओके, द हाउस गेव ग्राउंड एज अ फायर इन 10 बिलियन एंग्री स्पार्क मूव्ड विद फ्लेमिंग ईज फ्रॉम रूम टू रूम एंड देन अप टू स्टेयर्स, मतलब ऐसा लग रहा था जैसे घर जो है उसमें 10 बिलियन एंग्री स्पार्क्स आ चुके हैं, मतलब चिंगारियाँ, बहुत सारी चिंगारियाँ फैल गई थी, isn't it? और धीरे धीरे करके वो चिंगारी ऊपर तक चली गई टेरिस तक। ओके, स्टेयर्स के थ्रू, वाइल सिक्योरिंग वाटर रैट्स स्क्वीक्ड फ्रॉम द वॉल्स पिस्टोल्ड देयर वाटर एंड रन फॉर मोर, मतलब जो रैट्स हैं, जो चूहे थे वो मेटल रैट्स, वो अपनी बिल से पानी ला रहे थे और जितना उनका पोटेंशियल था वो भाग भाग कर काम कर रहे थे और पानी फेंक रहे थे, बट येट उनके पास इतना अमाउंट ऑफ वाटर नहीं था कि वो आग को बुझा पाए। ओके, एंड द बॉल स्प्रेज लेट डाउन शार ऑफ मैकेनिकल रेन, और फिर जो बॉल है उसने मैकेनिकल रेन, मतलब एक मशीनरी रेन करनी स्टार्ट कर दी, हर बॉल से पानी आना शुरू हो गया। ओके, मतलब बॉल से पानी आना शुरू हो गया, बट टू लेट, पर ये बहुत लेट हो चुका था। ओके, इट वॉज टू लेट, समवेयर्स साइंग अ पंप शगर्ड टू अ स्टॉप, और कहीं ना कहीं दे असाइन अ पंप स्ट्रगल, मतलब आग को रोकने के लिए पंप जो है, जो पंप है उसको खींचा गया। ओके, वो आया, द क्वेचिंग रेन सीज्ड, और जो रेन है वो रुक जाती है। ओके, जो रेन है वो रुक जाती है। द रिजर्व वाटर सप्लाई विच हैड फिल्ड बाथ्स एंड वॉशेज डिशेज फॉर मेनी क्वाइट डेज वर गोन, और जो रिजर्व वाटर था
जो इतना ही बचा हुआ पानी था बर्तन धोने के लिए और सारी काम करने के लिए जो भी पानी का काम होता है उसके लिए बचा हुआ पानी था वो सारा यूज़ हो जाता है आग को बुझाने के लिए, इज़न्ट इट, और सारा पानी चला जाता है, सारा पानी ख़त्म हो जाता है. द फायर क्रैकर्ड अप द स्टेयर्स, इट फेल्ट अपॉन पिकासोस एंड मैस्टियसेस इन द अपर हॉल्स. और जो फायर है वो ऊपर चली जाती है स्टेयर्स के थ्रू एंड इट फेड अपॉन, और ये पिकासोस और मैस्टियसेस ये दो कौन हैं? दीज टू आर द पेंटर्स एंड आर्टिस्ट. जो पिकासोस है वो एक पेंटर है और मैटियसिस जो है वो एक आर्टिस्ट है. तो वो दोनों की पेंटिंग पर चला जाता है, जो आग है वो ऊपर दोनों की पेंटिंग चली जाती है. इन द अपर हॉल लाइक डेलिकेसीज बेकिंग ऑफ द ऑयली फ्लैश टेंडरली क्रिपिंग एंड कैनवास इन टू ब्लैक शेडिंग. और जो उनकी पेंटिंग है उनमें आग लग जाती है जिनसे जो ऑयल पेंट होता है, मतलब एक ऑयल पेंट होता है उससे ऑयल छूटने लगता है और पूरा जो कैनवस है, मतलब जो पूरा पेंटिंग है वो ब्लैक शेविंग्स में चेंज हो जाता है. शेविंग क्या होता है? शेविंग एक एक हार्ड सब्सटेंस होता है. ओके, एक हार्ड सब्सटेंस होता है तो वो पूरा ब्लैक हो जाता है. ओके, पूरा शेविंग जो है वो ब्लैक हो जाता है. नाउ द फायर ले इन बैट स्टूड इन विंडोज चेंज द कलर ऑफ ड्रेप्स. नाउ अब क्या होता है, जो बैट है, जो फायर है वो बेड पे चली जाती है, बेडरूम में आ जाती है, विंडोज में चली जाती है और पूरे कर्टेन्स जो है, ड्रैप का मतलब होता है कर्टेन, ओके, ड्रैप के कलर को चेंज कर देती है. एंड देन रेन फोर्समेंट्स, मतलब देयर इज रेन फोर्समेंट, मतलब जो रेन है वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है. देन रेन फोर्समेंट्स, सॉरी, जो आग है, जो फायर है, क्योंकि वो कर्टेंस में लग चुकी थी, ध्यान से समझेंगे यहाँ पे, क्योंकि जो आग है वो कर्टेंस में लग चुकी थी तो इससे और ज़्यादा आग जो है वो भड़क जाती है और फैल जाती है. फ्रॉम एक्टिक ट्रैप डोर्स बाइंड रोबोट फेसेस पियर डाउन विथ फॉसेट माउंट्स गशिंग ग्रीन केमिकल्स. और जो सीलिंग डोर है, एटिक ट्रैप डोर्स, मतलब एटिक ट्रैप डोर्स मतलब जो सीलिंग डोर्स हैं, ओके, उनसे ब्लाइंड जो ब्लाइंड रोबोट हैं वो क्या करते हैं, अपने मुंह से फॉसेट, क्या होता है फॉसेट कहते हैं टैप को, टंकी को, तो अपनी टंकी से, अपना जो मुंह होता है उसमें टंकी से क्या करते हैं, ग्रीन कलर का केमिकल जो है वो फ्लो करते हैं. गशिश का मतलब फ्लो, ओके, ग्रीन कलर का जो लाइक केमिकल है वो फ्लो करते हैं. द फायर बैक्ड ऑफ एंड इवन एन एलिफेंट मस्ट एट द साइट ऑफ अ ड्रेड स्टेन. और जो फायर है वो पीछे हट जाती है और इवन जो एलिफेंट है दैट मस्ट एट द साइट ऑफ अ डेड स्नेक, उसकी जो साइट है, ओके, वो डेड स्नेक की तरह वर्क करती है. नाउ देयर वर 20 स्नेक बाइपिंग ओवर द फ्लावर किलिंग द फायर विद अ क्लीन कोल्ड वेनम ऑफ ग्रीन फोर्थ. तो जो डेड स्नेक है, ओके, वो क्या करता है, नाउ देयर वर 20 स्नेक्स, मतलब यहाँ पर 20 स्नेक्स हैं जो कि क्या करते हैं, अपने मुंह से ग्रीन कलर का, अपने टीथ से ग्रीन फोर्थ, मतलब अपने टीथ से ग्रीन कलर का वेनम, ग्रीन कलर का जो जहर है वो निकालते हैं फॉर द एक्सटिंग्विश ऑफ फायर, फायर को बुझाने के लिए. ठीक है, नाउ देयर वर 20 स्नेक्स बाइपिंग ओवर द फ्लावर किलिंग द फायर विद अ क्लीन कोल्ड वेनम ऑफ ग्रीन फोर्थ, मतलब कोल्ड वेनम से, अपने दांतों की कोल्ड वेनम से फायर को बुझाने की कोशिश करते हैं 20 स्नेक्स. बट द फायर वॉज क्लेवर, लेकिन आग जो है दैट वॉज क्लेवर. हियर पर्सोनिफिकेशन किया गया है, फायर को क्या किया गया है, क्लेवर बताया गया है, मतलब इससे लाइक आप कह सकते हैं कंपेयर किया गया है विद द लिविंग थिंग. ओके, फायर इज नॉट क्लेवर, राइट. इट हैड सेंट फ्लेम आउटसाइड द हाउस. फायर इतनी क्लेवर निकली कि उसने सारी फ्लेम्स को घर से बाहर फेंक दिया, घर से बाहर भेज दिया. अप थ्रू द एटिक टू द पंप्स देयर, मतलब जो एटिक है, जो अटारी है कह सकते हैं, उसमें पंप लगा था, उस पंप से बाहर भेज दिया. एन एक्सप्लोजन, और फिर एक धमाका हुआ, एक विस्फोट हुआ. द एटिक ब्रेन विच डायरेक्टेड द पम्प्स वॉज शैटर्ड इन टू ब्रॉन्ज शार्पनेल ऑन द बीम. जो जो एटिक का ब्रेन है, जो
अलमीरा टाइप ब्रेन है उसका, ओके, वो विच डायरेक्टली द पम्प्स वॉज शैटर्ड टू ब्रॉन्ज लाइक शार्पनिंग ऑफ ऑन द बी, मतलब वो विस्फोट हो जाता है, ओके, जो ब्रॉन्ज का बॉम्ब है वो विस्फोट हो जाता है बीम पर. द फायर रशेस बैक इन टू एवरी क्लोज नेट एंड द फायर रशेस बैक इन टू एवरी क्लोज नेट एंड फेल्ट ऑफ द क्लोथ्स हंग देयर, मतलब जो फायर है अब वो अलबीरा में जा चुकी थी, ओके, क्लोज नेट के पीछे चली जा चुकी थी और उसने महसूस किया दैट क्लोथ्स वर हंग देयर, देयर वाज अ क्लोथ्स इन द क्लोज नेट, क्लोज नेट में क्लोथ्स थे, है ना, तो वो उधर टंग रहे थे. द हाउस सडनली द हाउस शडर्ड ओक बोन ऑन बोन, मतलब जो हाउस है वो अलमीरा के अंदर तक चली गई, मतलब अलमीरा जो है वो ओक से बनी हुई थी, ओक कहते हैं अंजीर, तो अंजीर की बुड, अंजीर की लकड़ी से बनी हुई थी, तो यहाँ बोन ऑन बोन का मतलब है लकड़ी, ठीक है, तो अंजीर की लकड़ी जो है जिससे अलमीरा बनी थी उसके आर पार इधर उधर हर जगह फैल गई. इट बर्ड स्केल्टन क्रिंगिंग फ्रॉम द हीट, इट्स वायर इट्स नर्वस रिवील्ड एज इफ अ सर्जन हैड टर्न द स्किन ऑफ टू लेट द रेड वेन्स एंड कैपिलरीज क्विवर इन द स्केल्ड एयर, मतलब जो लाइक जो बुड है उसकी, इट वियर्ड स्केल्टन क्रिंक फ्रॉम द हीट, मतलब ऐसा लग रहा था मतलब जो उसकी बुड है अलमीरा की वो फायर की वजह से हीट की वजह से पूरी ऐठ गई थी, क्रिंच मतलब ऐठना, ओके, इसका जो इट नर्व्स रिवील्ड एज इफ अ सर्जन हैड टॉर्न द स्किन ऑफ, मतलब इसकी जो नर्व्स हैं मतलब ऐसा लग रहा था जैसे कि सर्जन जो है सर्जरी करने वाला जो वो डॉक्टर होता है उसे सर्जन कहते हैं, तो जो सर्जन है वो किसी की नर्व्स को खोल रहा हो उससे ऊपर से स्किन को हटा रहा हो और उसकी वेन्स और कैपिलरीज को शेक कर रहा हो इन द स्केल्टेड एयर, इन द स्केल्टेड मतलब इन अ बर्निंग एयर, ओके, तो उसे ऐसा फील हो रहा था उस अलमीरा को जैसे कि उसे कोई सर्जन उसका ऑपरेशन कर रहा हो, उसके वेन्स को उसकी कैपिलरीज को जला रहा हो. Help, help, fire run. Head snapped, heat snapped. Mirrors like the first bristle, like the first brittle winter eyes. मतलब वो जो अलमीरा है वो चिल्लाता ही है कि help, help, fire run, run. Heat snapped mirror like the फर्स्ट ब्रिसिल विंटर आइस, मतलब हीट ने मिरर को ऐसे पकड़ लिया जैसे कि जो हीट स्नैप, मतलब हीट ने मिरर को ऐसे पकड़ लिया है जैसे कि जो फर्स्ट ब्रिसिल विंटर आइस, एज द जो फर्स्ट विंटर है वो आइस को जकड़ लेती है, ठीक है. एंड द वॉइस वेल्ड फायर फायर रन रन लाइक अ ट्रेजिक नर्सरी रिदम राइम अ डजन बॉयज हाई लो लाइक चिल्ड्रन डाइंग इन अ फॉरेस्ट अलोन अलोन, मतलब हर तरफ से आवाज़ चिल्लाने की रोने की आवाज़ आ रही थी, फायर फायर रन रन, ऐसा लग रहा था जैसे कि एक ट्रेजिक नर्सरी राइम चल रही हो, मतलब एक खतरनाक ट्रेजिडी वाली मतलब दुख वाली नर्सरी राइम चल रही हो, ओके, और वहाँ से हर तरह की अ डजन ऑफ बॉयज आर कमिंग ओवर देयर, मतलब बहुत सारी बॉयज आ रही हों ऊपर नीचे करती हुई, ओके, लाइक चिल्ड्रेन जो है जैसे कि बच्चे जो हैं वो अकेले फॉरेस्ट में मर रहे हों, ओके, ऐसी बॉयज आ रही थी. और द बॉयज एंड द बॉयज फेडिंग एज द वायर्स पॉप्ड पूप्ड लाइक पॉप्ड देयर शीथनिंग लाइक हॉट चेस्टनट्स, ऐसा लग रहा था जैसे कि जो वायर्स हैं, ओके, जो वायर्स हैं दे हैव पूव्ड देयर शीथनिंग लाइक हॉट चेस्टनट्स, जैसे गरम गरम चेस्टनट्स ने उन्होंने लाइक पूप अपने मुंह में रख लिए, ओके. वन टू थ्री फोर फाइव बॉयज डाइड, मतलब एक दो तीन चार पाँच इस तरीके से आवाज़ आती रही, एक मर गया दो मर गया इस तरीके से डाइड साउंड आती रही, ओके, सॉरी वन टू थ्री फोर फाइव बॉयज डाई, मतलब एक एक करके सारी जो आवाज़ें थी वो मरती गई बंद होती गई, ओके. इन द नर्सरी द जंगल बर्न्ड, नर्सरी में जो जंगल था, ओके, देयर वाज अ जंगल, तो वो जंगल भी बर्न हो गया. ब्लू लॉइंस रोड पर्पल जिराफ बाउंडेड ऑफ, जो ब्लू लॉइन है वो चिल्लाता है रोर करता है, पर्पल जिराफ
जो है इट बाउंडेड ऑफ, मतलब हर तरफ से वो घिर चुका है आग से। पैंथर जो है वो सर्कल में चेंज हो चुका है, मतलब सर्कल में गोल गोल करके भाग रहा है कि कैसे बचें। ओके, और अपना चेंज, अपना कलर जो है वो चेंज कर रहा है। ओके, चेंजिंग कलर। एंड 10 मिलियन एनिमल रनिंग बिफोर द फायर, और आग से 10 मिलियन एनिमल्स जो है वो भाग रहे हैं। वैनिश्ड ऑफ टुवर्ड अ डिस्टेंट स्ट्रीमिंग रिवर, मतलब एक जो देयर इज अ रिवर, एक रिवर है दूर की तरफ, तो सारे जो एनिमल्स हैं ओके वो सारे उधर ही भाग रहे हैं अपने आप को बचाने के लिए उस रिवर में। ओके, 10 more voices डाइड, और 10 और voices मर जाती हैं, मतलब 10 और एनिमल्स मर जाती हैं। ओके, इन द लास्ट इंस्टेंट अंडर द फायर अवेलकेन अदर कोरसेस ऑब्लिवियस कुड बी हर्ड अनाउंसिंग द टाइम कटिंग द लॉन बाय रिमोट कंट्रोल मोर और सेटिंग एन अम्ब्रेला frantically out and in the slamming and opening front door a 1,000 times happenings like a clock shop which each clock strike the hour insanely before as if there were a scene of maniac confusion yet unity. मतलब कहना चाह रहे हैं कि लास्ट में एक फायर का एवेलकेन, मतलब फायर स्लाइड हो जाती है, मतलब आग गिर जाती है। ओके, जैसे कि लैंड स्लाइड होती हैं, लाइक आइस स्लाइड होती हैं, स्नो स्लाइड, ऐसे ही हमारी एक फायर स्लाइड होती है। ओके, तो देवर अदर कोरस, ओके, जो बहुत सारी स्वयं सारी थी, देवर अनअवेयर, ओके, कुड बी हर्ड अनाउंसिंग द टाइम कटिंग द लॉन, और ये मतलब देवर द साउंड कमिंग, मतलब वो उससे अनअवेयर थी कि वहाँ पे एक साउंड आ रही है टू कटिंग द लॉन, लॉन को कट करने के लिए, जिससे कि आग लॉन में ज़्यादा ना फैले। ओके, सो वहाँ पे क्या बुलाई गई, एक मोर कहते हैं कटर, ठीक है, मोर क्या कहते हैं कटर को, तो वहाँ पे कटर जो है वो बुलाया गया कटिंग द लॉन को कट करने के लिए बाई रिमोट कंट्रोल मोर। ओके, रिमोट कंट्रोल मोर से, और सेटिंग एन अम्ब्रेला प्रैक्टिकली आउट एंड इन द स्लेमिंग एंड ओपनिंग फ्रंट डोर, और एक फ्रेंटिकली अम्ब्रेला वहाँ पे, फ्रेंटिकली मतलब एक आउट ऑफ कंट्रोल, दैट्स फ्रेंटिकली आउट अम्ब्रेला था। ओके, दैट वॉज एंड इन द स्लेमिंग एंड ओपनिंग फ्रंट डोर, जो कि क्लोज हो रहा था। ओके, क्लोज हो रहा था, ओपन हो रहा था फ्रंट डोर पे, मतलब जो आउट ऑफ कंट्रोल एक अम्ब्रेला है वो ओपन हो रहा था, क्लोज हो रहा था, क्योंकि वो ख़राब हो चुका था वायर, उससे आग से वो ख़राब हो चुका था, इसलिए वो बार बार ओपन क्लोज हो रहा था। ओके, 1,000 things हैपनिंग लाइक अ क्लॉक शॉप व्हेन ईच क्लॉक स्ट्राइक्स द आर हैपनिंग, और हर समय जो 1,000 times जो चीज़ें हैं वो हो रही थी। ओके, एक क्लॉक शॉप की तरह, जैसे कि हर समय एक क्लॉक जो है वो आवाज़ आती है, मतलब जैसे कि क्लॉक शॉप है, क्लॉक शॉप में बहुत सारी घड़ियाँ होती हैं, जैसे बहुत सारी क्लॉक्स होती हैं, तो हर क्लॉक में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ टाइम बज रहा होता है, हर समय कोई ना कोई आवाज़ आती रहती है, तो ऐसा ही यहाँ पे कहा जा रहा है कि कोई ना कोई आवाज़ वहाँ पे आ ही रही थी, क्योंकि सब कोई जल रहा था, इजंट इट। स्ट्राइक द आर इनसेंसली बिफोर और आफ्टर द अदर अ सीन ऑफ मैनियस कन्फ्यूजन, देयर वॉज अ मेंटल कन्फ्यूजन। ओके, then get unity singing screaming a few last cleaning mice darting bravely out to carry the horrid ashes away, और फिर भी unity, मतलब कहना चाह रहे हैं कि सब कुछ इतनी miserable condition थी, फिर भी there was a unity थी वहाँ पर, और हर कोई, जैसे कि mice हैं जो माउस का पूरा झुंड है, ओके, वो आ रहा था, ग्रुप उनका आ रहा था, और कूड़े को उठाकर, जो ऐश है उसको उठाकर फेंक रहा था, मतलब कहना चाह रहे कि स्टिल द मिजरेबल कंडीशन इज देयर, बट स्टिल जो माउस है, जो माइस है, वो अपना काम कर रहे हैं। ओके, बिकॉज दे आर अनअवेयर, राइट। नेक्स्ट, एंड वन वॉइस विद सबलिम disregarded for the situation read poetry aloud in the fiery study, मतलब और एक आवाज़ आ रही थी, लगातार एक आवाज़ आ रही थी जिस जो पोइट्री पढ़ रही थी, जो रात में बच्चों को सुलाने के लिए राइम्स चलती हैं ना, तो वही राइम्स चल रही थी, पोइट्री चल रही थी, एक फायरी स्टडी अंटिल द फिल्म स्पूल्स बर्न, जब तक कि फिल्म रोल जो है, ओके, जो पोइट्री बजाने वाला, जो हम कहते नहीं है रील, राइट, जो
रोल होता है जिसकी वजह से वो चलती हैं डीवीडीज़ और ये, तो वो जब तक कि ख़त्म ना हो जाता, जब तक भी जल नहीं जाए तब तक वो जो है पोम्स चलती रहीं ओके, अंटिल ऑल द वायर्स विदर्ड एंड द सर्किट्स क्रैक, जब तक कि जो वायर है वो जल नहीं गए और सर्किट जो है वो ब्लास्ट नहीं हो गए, तब तक कि पोइट्रीज जो हैं वो चलती रहीं. Next, the fire burst the house and let it slam flat down, puffing out skirts and sprang and smoke. जो fire है वो उसने पूरे घर को blast कर दिया. Okay, let it slam flat down. मतलब इस house को पूरी तरीके से गिरा दिया भी. और एक बड़ा सा धुआँ skirts का और कपड़ों का हर चीज़ का धुआँ उठता है उस घर से, बड़ा सा धुआँ उठता है क्योंकि हर चीज़ उधर तहश नहश हो चुकी थी. इन द किचन एंड इंस्टेंट बिफोर द रेन ऑफ फायर एंड टिम्बर, मतलब किचन में रेन होने से पहले जो टिम्बर है, ओके, फायर की रेन होने से पहले जो वुड है, टिम्बर किसे कहते हैं, वुड, जो वुड है, द स्टोव वुड बी सीक मेकिंग ब्रेकफास्ट एज अ साइकोपैथिक रेट, मतलब एबनॉर्मल रेट से वो ब्रेकफास्ट बना रहा था. मतलब कहना चाह रहे हैं यहाँ पर जो टिम्बर है वो जल चुकी है स्टोव की, फिर भी जो स्टोव है मतलब जो किचन है उसकी टिम्बर जल चुकी है, ओके, फिर भी जो स्टोव है वो खाना बना रहा है वो ब्रेकफास्ट तैयार कर रहा है फिर भी, इजंट इट. And 10 dozen eggs, 6 loaves of toast, 20 dozen bacon stripes. मतलब ये सारा breakfast तैयार हो रहा है. Which eaten by fire, जो किसके through खाया गया, fire के through. Right, मतलब कहना चाह रहे हैं यहाँ पर कुछ भी हो बस उन्हें अपना काम करना है, जो काम उनके अंदर feed किया गया है ना by the people, वो काम उन्हें करना है चाहे आग लगे चाहे कुछ भी हो, isn't it? So कहना चाह रहे हैं कि वहाँ आग लग रही हो, यहाँ पर जो स्टोव है वो क्या कर रहा है, खाना बना रहा है. वही सारा बैकोन और टोस्ट, 20 डजन बैकोन स्ट्राइप्स, वो सारी चीज़ें बना रहे हैं, ओके. विच ईटन बाई फायर, जो कि फायर के थ्रू ही खाया गया. स्टार्टेड द स्टोव वर्किंग अगेन, और फिर से स्टोव अपना काम शुरू करता है. हिस्टेरिकली हिसिंग, और दोबारा से इट वॉज प्रोड्यूसिंग अ हिसिंग साउंड, ओके. द क्रैश, अब जो है वो पूरे एकदम क्रैश हो जाता है, पूरा घर जो है वो फट जाता है, पूरा घर क्रैश हो जाता है. द एटिक स्मैश इन टू किचन एंड पार्लर, जो एटिक है, ओके, अटारी जैसे कहते हैं, वो किसमें, किचन में स्मैश हो जाती है. किचन और पार्लर सब कुछ एक दूसरे में स्मैश हो जाता है. द पार्लर इंटू सीलर, सीलर इंटू सब सीलर, मतलब हर चीज़ एक दूसरे में स्मैश हो जाती है, हर चीज़ एक दूसरे से टकरा जाती है, ओके. पार्लर सीलर से, सीलर सब सीलर से, डीप फ्रीज आर्म चेयर, फिल्म टेप्स, सर्किट बेड्स एंड ऑल लाइक स्केल्टन्स थ्रो इन अ क्लटर्ड माउंट डीप अंडर, मतलब हर चीज़ इधर उधर फैल जाती है, हर चीज़ एक दूसरे से टकरा जाती है, फिल्म टेप्स, सर्किट बेड्स, हर चीज़. स्मोक एंड साइलेंस, अ ग्रेट क्वांटिटी ऑफ स्मोक, मतलब अब सिर्फ वहाँ पर दो ही चीज़ होती हैं, द वन इज स्मोक एंड नेक्स्ट इज साइलेंस. सिर्फ दो ही चीज़ वहाँ पे होती हैं, अ ग्रेट क्वांटिटी ऑफ स्मोक, मतलब देयर वाज अ ह्यूज स्मोक. डाउन शोड फेंटली इन ईस्ट, और सुबह होती है ईस्ट की तरफ से, ओके, बहुत, देयर वाज अ मॉर्निंग शोड फेंटली इन द ईस्ट, ईस्ट की तरफ से सुबह होती है. अमंग द रूइंस वन वॉल स्टूड अलोन, और फिर भी सब कुछ तबाह हो गया, पूरा ब्लास्ट हो गया पूरा घर, फिर भी एक जो दीवाल है वो खड़ी है अभी तक, ओके. विद इन द वॉल अ लास्ट वॉइस सेड ओवर एंड ओवर अगेन एंड अगेन, इवन एज द सन रोज टू शाइन अपॉन द हीप्ड रबल एंड स्ट्रीट, मतलब इवन जो दिन है वो हो चुका है, फिर भी उस जो वो दीवार खड़ी है सिर्फ एक, उधर से आवाज़ आए पड़ी है बार बार, ओवर एंड ओवर अगेन, एज इवन एज द सन रोज टू शाइन अपॉन द हीप, इवन जो ढेर बन चुका था, जो टूटे हुए घर का पूरा ढेर बन चुका था, वहाँ पे सन रेस पड़ चुकी हैं, फिर भी वहाँ से आवाज़ नहीं जा रही है, उधर आवाज़ आए ही पड़ी है, ओके. अपॉन द हीप एंड रबल एंड स्टील, मतलब जो ढेर बन चुका था किसका, रबल का, रबल कहते हैं मलबे को, ठीक है, जो मलबे का, जो गंदगी का, और जो स्टीम, जो स्मोक ऊपर उठ रहा था, ओके, वो सारी चीज़ें हो रही थी, फिर भी एक दीवार जो है उससे आवाज़ आए पड़ी थी,
okay? And the last paragraph is, today is August 5, 2026. Today is August 5, 2026. Today is. कौन सी आवाज़ आ रही थी? आज क्या है? 5th August 2026. मतलब future, जो futuristic date predict करी थी ना, वही date. Okay? तो ये कहते कहते ये story पूरी खत्म हो जाती है. आई होप आपको स्टोरी समझ आई होगी. आई नो थोड़ी नहीं, इवन इट इज़ द मोस्ट डिफिकल्ट स्टोरी, बहुत डिफिकल्ट स्टोरी है. ओके, ये समझाने को नहीं, मतलब समझा नहीं पाते बहुत से लोग इसे, है ना. पर मैंने पूरी कोशिश की है, बाई हार्ट मैंने इसे समझाने की पूरी कोशिश की. अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई हो तो टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन. यप गाइज, थैंक यू गाइज फॉर बींग सो लवली. Okay, and if you love this session, then don't forget to give this video a big thumbs up, subscribe the channel, press the bell icon. Bye guys. Bye everyone. Now we are left with one short story, the medicine bag, two poetries, and one act. Okay, bye guys. Have a good day.